removed by programmed cell death, known as apoptosis, and new cells are produced by mitosis. This is called as death genesis balance, which is both. This death genesis balance, in which both the cells' death and division works in synchrony. But when things go wrong with this balance, then there are dire consequences. Cancer, autoimmune disorders, and neurodegenerative disorders are all linked out with the normal cell death and cell clearance balance. So let us see what exactly happens in the cancer. Cancer is produced when normally cell that is normal cell is mutated. Jab cell mutate ho jayegi to uski growth uncontrolled growth hona shuru ho jayega. Initially stage pe usme number of cells badh jati hai, then that cells are changed in their size and shape, that is differentiation mein uske changes aa jayenge, that's called dysplasia. And dysplasia ultimately leads in carcinoma in situ, and which ultimately leads to invasive cancer. These are the single stage hyperplasia, dysplasia, in situ cancer and invasive cancer. So dysplasia is when your mother and daughter cells does not match, that's called dysplasia. So what is metaplasia? Metaplasia is one type of a mature cell is converted into another type of a mature cell. One type of normal mature cell is converted into another type of normal mature cell. That's it is a metaplasia. It is a precancerous condition, but always it cannot lead to a cancer. So dysplasia, metaplasia, and neoplasia. Among which metaplasia and dysplasia can be reversible, but neoplasia, that is new growth of a cells with cellular abnormalities, and it is irreversible in its stage. This article has revolutionized the pathogenesis of cancer. This is published in 2011, and it is the most cited article till now in highly impact journal, that is Cell. He described six basic hallmarks of malignant cell, that is how malignant cell is different from the normal proliferative cell. He described the six basic hallmarks or traits of malignant cell. So first trait of this malignant cell is self-sufficiency in growth signals. Normally when proliferation occurs, suppose you have a injury, then your body responds, body sends signals to a cells that you need to proliferate, and with that signals, cells in the body, one set of gene is activated. That set of genes produces some products which ultimately leads to replication of DNA and cell proliferation. It is a normal process. Signal, growth selective, growth promoting cell gene, growth promoting gene cell activation, their products activate DNA replication. It is a normal process. But in a malignant cell, due to mutation, mutation means altered, permanently altered DNA, which is carried forward to your daughter cells, is called as mutations. So when mutations occur in these growth regulated genes, name of these genes are proto-oncogenes in normal cells, while in malignant cells, these are called oncogenes. When the mutations occur, there is, without any signal, self-sufficiency, without any signal, growth rapidly occurs. It is a malignant cell. Characteristic of a malignant cell, self-sufficiency in growth signal is the first hallmark or first trait of a cancer cell. Secondly, second trait is insensitive to growth inhibitory signals. Just when the injury occurs, wound is completely healed, there is an inhibitory signals. There is set up a gene in each and every cell that sends the signals that the proliferation complete signal is completed, then inhibit your growth, and that is a normal process. Cell ka jo process hai proliferation, normal inhibitory signal se respond karta hai. Lekin jo cancerous cell rehti hai,
उसमें ये जो ग्रोथ के इनहिबिटरी सिग्नल्स को रिस्पॉन्ड नहीं करती है, दैट इज जो म्यूटेशन की वजह से जो ग्रोथ इनहिबिटिंग जीन्स के जो सेल्स है या उसके जो प्रोडक्ट्स है वो नॉर्मली फंक्शन नहीं करते हैं, इसलिए वो इनहिबिट नहीं करते ग्रोथ को। इस वजह से फर्स्ट ग्रोथ बढ़ी रहती है, सेकंड उस ग्रोथ को इनहिबिट करने वाले कोई सिग्नल नहीं रहते हैं, तो कंटिन्यूसली ग्रोथ होती रहती है। ये सेकंड हॉलमार्क है कि उसको इनहिबिटरी सिग्नल को रिस्पॉन्ड नहीं करती है कैंसर सेल, सिंगल कैंसर सेल। एंड थर्ड एंड अनदर हॉलमार्क इज इवेडिंग एपोप्टोसिस। जनरली यूरी सेल पे एक एपोप्टोसिस जीन रहता है। एपोप्टोसिस जीन दो प्रकार पे होते हैं, पहले है कि सर्वाइवल प्रमोटिंग जीन, उसको कहते हैं एंटी एपोप्टोसिस जीन, एंड सेकंड जीन होता है प्रो एपोप्टोसिस जीन, एक जीन जो एपोप्टोसिस को प्रमोट करता है और एक जीन जो एपोप्टोसिस को प्रिवेंट करता है। तो कैंसरस सेल्स में ये जो सर्वाइवल प्रमोटिंग जीन्स है इसमें गेन ऑफ फंक्शन हो जाता है, म्यूटेशन की वजह से एक्स्ट्रा वर्क करने लगता है, वाइल प्रो एपोप्टोसिस जो एपोप्टोसिस मतलब प्रोग्राम सेल डेथ को जो प्रमोट करता है इस जीन का लॉस ऑफ फंक्शन हो जाता है म्यूटेशन की वजह से। इसलिए सेल का जो प्रोग्राम सेल डेथ है ये तो होती नहीं है और उसके कंटिन्यूस ग्रोथ होती रहती है। तो थर्ड मोस्ट मैलिग्नेंट सेल का कैरेक्टरिस्टिक्स या स्ट्रेट है वो इवेडिंग एपोप्टोसिस। अनदर फोर्थ मोस्ट जो कॉमन ट्रेट है उसको कहते हैं लिमिटलेस रिप्लिकेटिव कैपेसिटी। कैंसर सेल्स हर सेल की एक रिप्लिकेटिव कैपेसिटी है दैट डिपेंड्स ऑन द टेलोमर्स व्हिच आर अटैच्ड ऑन द एंड्स ऑफ द क्रोमोसोम्स और जीन्स। ईच रिप्लिकेशंस के बाद वो क्रोमोसोम्स या टेलोमर्स की लेंथ है वो छोटी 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 होती जाती है और एक सर्टन टाइम आ जाता है कि उसके बाद रिप्लिकेशन पॉसिबल नहीं हो जाता है। एक आइडियल सेल को एक हाईली न्यूट्रिटिव सब कुछ आप प्रोवाइड कर रहे हैं तब भी वो कब तक रिप्लिकेट करेगी उसकी कैपेसिटी है, दैट डिपेंड्स ऑन द टेलोमर्स। अगर टेलोमर्स के एंड्स इतने छोटे हो गए तो रिप्लिकेशन बंद हो जाता है। जैसे मायोफाइब्रोब्लास्ट की रिप्लिकेटिव कैपेसिटी कितनी है, 50 टाइम्स मायोफाइब्रोब्लास्ट रिप्लिकेट हो सकते हैं। तो हर सेल की रिप्लिकेटिव कैपेसिटी डिफरेंट है, लेकिन कैंसर सेल में एक जो एंजाइम है टेलोमेरेज एंजाइम है जिसको कहते हैं टेलोमेरेज एंजाइम की एक्टिविटी बढ़ती जाती है और ये टेलोमेरेज एंजाइम की एक्टिविटी बढ़ने की वजह से जो टेलोमर जो क्रोमोसोम के एंड पे अटैच है वो कभी छोटा नहीं होता है, तो उसकी लिमिटलेस रिप्लिकेटिव कैपेसिटी बढ़ जाती है, वो रिप्लिकेट हो जाता है, होता रहता है, उसको कोई रोकता नहीं है। ये एक हॉलमार्क है, फोर्थ मोस्ट इम्पॉर्टेंट हॉलमार्क। नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट हॉलमार्क है टिश्यू इन्वेजन एंड मेटास्टेसिस, या उसके पहले जो इम्पॉर्टेंट है वो एंजियोजेनेसिस है। एंजियोजेनेसिस मतलब जो कैंसर सेल है उसके लिए वो खुद का अपना न्यू वेसल्स फॉर्म करती रहती है उसके न्यूट्रिशन के लिए, या उसकी कैपेसिटी रहती है कि न्यू वेसल को जनरेट करे और अपना सेल्फ सफिशिएंट बने। तो ये न्यू सस्टेंडेड एंजियोजेनेसिस, कंटिन्यूसली न्यू एंजियोजेनेसिस होती रहती है, सेल ग्रो करती रहती है, नंबर में बढ़ते रहते हैं, न्यू एंजियोजेनेसिस होता रहता है। ये फिफ्थ मोस्ट है। एंड लास्ट एंड सिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है टिश्यू इन्वेजन एंड मेटास्टेसिस। नॉर्मल लिवर सेल्स है, सपोज नॉर्मल सेल्स है, नॉर्मल सेल जो है लिवर सेल है, क्या वो आसपास के ऑर्गन्स में नॉर्मली इन्वेड करती है, कभी वो डायफ्राम को इन्वेड की है, नहीं करती है। लेकिन मैलिग्नेंट सेल्स में इतना पोटेंशियल होता है कि सराउंडिंग टिश्यू को वो इन्वेड करती है, एनाटॉमिकल कन्फाइनमेंट को वो क्रॉस करती है। एनाटॉमिकल कन्फाइनमेंट को क्रॉस करना ये मैलिग्नेंट सेल का कैरेक्टरिस्टिक ट्रेट है मैलिग्नेंट। और अनादर एक है जो उसको मेटास्टेसिस जो हम उसे कहते हैं, कि जैसे लिवर सेल सपोज डिटैच हो गई, एक लिवर सेल वो ट्रांसफर होकर ब्रेन में जाके आ गई, नॉर्मल लिवर सेल, क्या वो वहाँ पे सर्वाइव हो पाएगी, नहीं, नॉर्मली ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सेल्स जो है एक स्पेसिफिक हाईली स्पेसिफिक माइक्रो एनवायरनमेंट में ही सर्वाइव करती है। लेकिन कैंसर सेल्स जबकि प्रिमिटिव रहती है, वो चाहे लिवर मैलिग्नेंट लिवर सेल या कोई भी मैलिग्नेंट सेल है वो दूसरे एनवायरनमेंट में वो सर्वाइव कर सकती है। जैसे मैलिग्नेंट लिवर सेल है वो ब्रेन में जाके सर्वाइव कर सकती है, लेकिन नॉर्मल सेल्स में ऐसा फिजिबल नहीं है। तो सिक्स मोस्ट कॉमन ट्रेट्स क्या हो गया, सेल्फ सफिशिएंसी इन ग्रोथ सिग्नल, इनसेंसिटिविटी टू एंटी ग्रोथ सिग्नल्स, इवेडिंग एपोप्टोसिस, इवेडिंग मतलब इल्यूड कर जाता है, एपोप्टोसिस का जो प्रोसेस है उसको इल्यूड कर जाता है। सिक्स नेक्स्ट है कॉन्स्टेंट रिप्लिकेटिव सस्टेनेबल कॉन्स्टेंट रिप्लिकेटिव कैपेसिटी एंजियोजेनेसिस,
tissue generation and metastasis. These are the hallmark traits described first time in 2000 in that journal. After that, many additions are came and multiple factors are added for that the hallmark traits. At present, there are 10 hallmark traits of the cancer cell. So after few of this, so for new additions in the form of hallmark such as has been done already with the time and technology advancement. The real problem in the pathogenesis of the cancer cell is not so simple. When we go into deeper, we can find that there are layers of complexities. Look at the cell. There are layers of complexities and multiple integrated circuits are involved to become a malignant cell. So it is not an easy task, and there are multiple areas still need to be explored in the field of the oncology. Doctor, with this basic background, let us move to the main topic. Breast cancer. What is definition? You already know. Breast cancer refers to abnormal, uncontrollable, continuous replication of a breast tissue cells. Globally, it is the second most common cancer in the females and most common cancer in females and second leading cause of death due to cancer in a woman. Worldwide, more than 18 million people's newly reported cases in last year. 18 million new cases are reported in last year, and the incidence of breast cancer is increasing in the developing countries. Belgium has highest rate of incidence, approximately 113 cases per 1 lakh population, while in India there are approximately 24 cases per 1 lakh population. The highest rate of find in India, Delhi is the highest rate, 41 cases per 1 lakh population. Breast cancer survival rates greatly vary worldwide, ranging from 80% or over in developed countries and to around 60% in the middle income countries and below 60% in low income countries. Knowledge of anatomy of a breast is most important for the accurate management, staging, prognosis. Each and everything is depend on the knowledge of anatomy. So in brief, breast tissue is divided into three: glandular tissues, supporting tissue, and fatty or adipose tissue. Main bulk of a breast is a fatty tissue. Glandular tissue consists of three lobes, lobules, and lactiferous duct. Each lobe, each breast has 15 to 20 lobes and 20 to 40 lobules, and 10 major lactiferous ducts are present in each breast. And most important, as per the need of surgery, is lymphatic drainage of the breast is most important. So lymphatic drainage of breast is mainly axillary lymph. 75% lymphs are drained to lymphatic nodes, 25% drainage to internal mammary lymph nodes, and 5% to supra or infraclavicular lymph nodes. These lymph nodes are surgical point of view say, yeah, treatment of point of view say, divided into three levels. Green is depicts the level first, pink is depict to level second, and blue is depict to level third. The first, second, and third, iska divide karne wala ek muscle hai, pectoralis minor muscle, uske below or laterally jo hai, wo level first hai, uske beyond posterior jo hai wo level second hai, and uske above jo supraclavicular and infraclavicular lymph nodes hai wo level third hai. To jo staging hai aage jo uske hum treatment dekhenge uske jo depends on how up to which level you jo lymph nodes aap remove karte hain uske anusar ye zaruri hai level first, second, and third. So let us move to the risk factors. What is the risk? What is risk? Risk is something that increases the person's chances of developing a disease. कोई भी है जो हमारे
कैंसर होने के या कोई भी डिसीज होने के चांसेस को जो बढ़ाता है उसको रिस्क फैक्टर कहते हैं कि कंपैरेटिवली मैं स्मोकिंग करता हूँ और मेरा काउंटर पार्ट स्मोकिंग नहीं करता है, तो दोनों में अगर देखा जाए कैंसर सीए लंग का तो स्मोकिंग वाले में ज़्यादा है, तो कैंसर ये रिस्क फैक्टर है। तो नंबर ऑफ रिस्क फैक्टर्स आर डिस्क्राइब फॉर द सीए ब्रेस्ट कैंसर, बट अराउंड 60-70% पेशेंट कोई रिस्क फैक्टर डिटरमाइन नहीं हुआ आज तक सीए ब्रेस्ट के पेशेंट्स में, वेल ओनली 30-40% केसेस में ही रिस्क फैक्टर पाए गए हैं। सीए WHO के फैक्ट सीट 2019 और 20 की रिपोर्ट है कि 60-70% पेशेंट में कोई नॉन फैक्टर पाया नहीं गया है। सो जो रिस्क फैक्टर्स हैं, मल्टीपल रिस्क फैक्टर्स हैं इन्वॉल्व, सो दीज आर आपस में इतने इंटरलिंक्ड एंड कॉम्प्लिकेटेड है को समझना इतना आसान नहीं, बस दे आर लिंक्ड, इतना पता है कि उसके पैथोजेनेसिस एक फैक्टर है वो दूसरे फैक्टर को या ब्रेस्ट टिश्यूज को कैसे अफेक्ट कर रहा है, इट इज़ अ वेरी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस एंड वो सब फैक्टर्स इंटरडिपेंडेंट है, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। सो लेट स्टार्ट विद द पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ वुमेन दैट आर लिंक्ड विद रिस्क फैक्टर्स फॉर द ब्रेस्ट कैंसर्स। सो फर्स्ट ऑफ द पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, क्या ये स्टेटमेंट है, ओनली वुमेन विद अ फैमिली हिस्ट्री ऑफ अ ब्रेस्ट कैंसर आर एट रिस्क, क्या ये सही है? नो, ये सही नहीं, इट इज फॉल्स। उसके सिवा भी मल्टीपल रिस्क फैक्टर्स इसके लिए इन्वॉल्व है कैंसर के लिए, ये वन ऑफ है। अगर ये पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री है तो ये रिस्क फैक्टर है, लेकिन सभी में पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री मिलेगी ही, ऐसा जरूरी नहीं है। इफ अगर आपके रिलेटिव ने, इफ वन ऑफ द फर्स्ट डिग्री रिलेटिव वाज डायग्नोस्ड विद अ ब्रेस्ट कैंसर, यूर रिस्क ऑफ डेवलपिंग ब्रेस्ट कैंसर इंक्रीजेस टू फोल्ड। रिस्क फर्दर इंक्रीजेस व्हेन अफेक्टेड फीमेल रिलेटिव वाज डायग्नोस्ड एट द यंगर एज एंड वाज डायग्नोस्ड विद कैंसर इन बोथ द ब्रेस्ट, और इफ द अफेक्टेड रिलेटिव इज मेल देन यूर रिस्क is increases 3 times, and if more than 2 first degree relatives are diagnosed with breast cancer in your family, then your risk also increases 3 times. So family history is a risk, but it is not necessary ki each and every breast cancer mein family history positive mile. Second hai genetic predisposition. Aapne Angelina Jolie ko sabne suna hi hoga, isne बायलेटरल प्रिवेंटिव मैस्टेक्टोमी की थी क्योंकि उसका BRCA1 जीन पॉजिटिव आया था, इसलिए उसके बाद इस सेलिब्रिटी के बाद पूरे वर्ल्ड में 3 गुना ज़्यादा ब्रेस्ट कैंसर जेनेटिक ब्रेस्ट कैंसर कैंसर की स्क्रीनिंग बढ़ गई, और उसको एंजेलिना इफेक्ट कहते हैं कि उसकी वजह से इतने जेनेटिक की स्क्रीनिंग बढ़ गई और उतने लोगों ने उसको अवेयर हो गए, तो इसे एंजेलिना इफेक्ट कहते हैं। So presence of BRCA gene is a risk factor for breast cancer, is it true? No, it is not true, false hai ye. So mutation in BRCA1 gene ya BRCA2 gene, mutation is a very important. Normally BRCA1 and BRCA2 genes are present in each and every male and female, which are helpful to repair a DNA or to repair a process of DNA. So when mutation of these genes occur, then it is not possible to repair a gene. So mutation in BRCA gene is a risk factor. BRCA gene itself is not a risk factor, but mutation in BRCA gene is a risk factor for the breast cancer. But however, these mutations are very, very rare. Only 10% breast cancer patients are affected with BRCA1 mutations or BRCA2 mutations. And other than BRCA, there are multiple genes involved in the mutation which are mutated in breast cancer. More than 300 genes. Most common are BRCA1, BRCA2, PTEN gene that is called as phosphate and tensin homolog gene, SKT11 gene, CDH1 gene. All these are associated with breast cancer, but it is a very rare. Very rarely involved, and at present जो researches है उसमें से more than 300 gene का mutations अभी पाया गया है, but it is in rare.
सो कीप इन माइंड 90% पेशेंट्स में कोई जेनेटिक इन्वॉल्वमेंट प्रेडिसेशन नहीं रहता है. सो कॉन्सेंट्रेट ऑन 90%, 10% आर वेरी रेयर. सेकेंड, इफ अ पेशेंट और अ वुमेन हैज अ हिस्ट्री ऑफ DCIS और LCIS, DCIS मतलब डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू और लोबिलर कार्सिनोमा इन सीटू, द रिस्क डबल्स. इफ यू हैव अ डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू फॉर 10 years, योर रिस्क विल बी इंक्रीज 2 times. इफ यू हैव अ डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू फॉर 20 years, रिस्क इज मल्टीप्लाइड बाय 3 times. इन फैक्ट द डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू इज अ प्री इन्वेजिव, ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड प्री इन्वेजिव या प्रीकर्सर कंडीशन फॉर इनफिल्ट्रेटिव डक्टल कार्सिनोमा. देन लोबल कार्सिनोमा सीटू, लोबल कार्सिनोमा इन सीटू, इट इज नॉट, इट इज अ रिस्क फैक्टर, इट इज नॉट प्रीकर्सर कंडीशन, इट इज अ रिस्क फैक्टर. दोनों में डिफरेंस है. DCIS इज अ प्रीकर्सर कंडीशन एंड LCIS इज अ रिस्क फैक्टर. सो इफ अ वुमेन हैज अ हिस्ट्री ऑफ DCIS और LCIS, इट इज वन ऑफ द रिस्क फैक्टर फॉर डेवलपमेंट ऑफ अ ब्रेस्ट कैंसर. देन बिनाइन ब्रेस्ट डिसीजेस, बिनाइन ब्रेस्ट डिसीजेस आर डिवाइडेड इन टू 3 types अकॉर्डिंग टू प्रोलिफरेशन ऑफ सेल्स. इफ सम वुमेन्स डेवलप नॉन प्रोलिफरेटिव बिनाइन डिसीजेस सच एज सिंपल सिस्ट और फाइब्रोसिस ऑफ अ टिश्यू, दैट इज इट इज अ नॉन प्रोलिफरेटिव, देर इज नो रिस्क ऑफ एनी कैंसर. सेकेंड क्लासिफिकेशन ऑफ बिनाइन ब्रेस्ट डिसीज इज प्रोलिफरेटिव लीजन्स विथ अटिपिया. अटिपिया मतलब अटिपिकल सेल्स जिसमें कोई अटिपिया नहीं है, सच एज फाइब्रोएडिनोमा एंड अदर जो प्रोलिफरेटिव डिसऑर्डर है उसमें नहीं रहता है. उसमें जिसमें अटिपिया नहीं है उसमें माइल्ड रिस्क रहती है और मॉडरेट, माइल्ड और मॉडरेट रिस्क. वाइल थर्ड मोस्ट बिनाइन डिसीजेस दैट आर प्रोलिफरेटिव बिनाइन डिसीजेस 4 times आर मोर प्रिवलेंट फॉर द ब्रेस्ट कैंसर. जिसमें प्रोलिफरेटिव विथ अटिपिकल सेल्स है उसमें 3 या 4 गुना ज़्यादा रिस्क रहती है ब्रेस्ट कैंसर डेवलप होने की. तो बिनाइन ब्रेस्ट डिसीजेस 3 condition में डिवाइडेड है, नॉन प्रोलिफरेटिव, प्रोलिफरेटिव विथ अटिपिया, प्रोलिफरेशन विदाउट अटिपिया. तो विदाउट अटिपिया फाइब्रोएडिनोमा है और विथ अटिपिया जो है जो अटिपिकल लोबुलर हाइपरप्लासिया, अटिपिकल डक्टल हाइपरप्लासिया, उसमें 4 गुना ज़्यादा ब्रेस्ट कैंसर होने के चांसेस है डेवलपमेंट. नेक्स्ट रिस्क फैक्टर है, क्या एज सिर्फ ओल्डर एज में ही ब्रेस्ट कैंसर होता है? नो, इट इज फॉल्स. यंगर एज में भी पाया जाता है, जिसकी फैमिली हिस्ट्री है, जिसके फैमिली हिस्ट्री जिसकी है, पर्सनल कैंसर की जिसकी हिस्ट्री है ब्रेस्ट कैंसर की, उसमें यंगर एज में जनरली है. लेकिन इन जनरल रिस्क ऑफ ब्रेस्ट कैंसर इज इंक्रीजेस विथ यूअर एज. 1 in 10 वुमेन डायग्नोस विथ ब्रेस्ट कैंसर इज अंडर द एज ऑफ 45 एंड 10 in 3 केसेस इन आफ्टर एज ऑफ 70 आर डायग्नोस्ड विथ ब्रेस्ट कैंसर डिसीज. सो इट इज एज इज अ डेफिनेटिव रोल इन द डेवलपमेंट ऑफ ब्रेस्ट कैंसर. अनदर फैक्टर जस्ट रिसेंटली एडेड दैट हाइट इज ऑल्सो रिलेटेड टू द ब्रेस्ट कैंसर. सो अब इफ यू हैव एन एवरेज हाइट 4 inch मोर देन एवरेज देन यूर रिस्क अप्रोक्सीमेटली डबल्स. अगर आपकी एवरेज से 4 centimeter एवरेज वुमेन से 4 centimeter ज़्यादा आपकी हाइट है, आपकी ब्रेस्ट कैंसर डेवलपमेंट की रिस्क डबल हो जाएगी एज कम्पेयर टू एवरेज हाइट फीमेल्स. हाइट और कोलोरेक्टल कार्सिनोमा और ओवेरियन कार्सिनोमा का भी रिलेशन है, तो ब्रेस्ट कार्सिनोमा और हाइट का भी रिलेशन है. थर्ड है ब्रेस्ट डेंसिटी. ब्रेस्ट डेंसिटी क्या है? ब्रेस्ट डेंसिटी इज अ अमाउंट ऑफ ग्लैंडुलर टिश्यू और कनेक्टिव टिश्यू रिलेटिव टू द फैटी टिश्यू और इट इज मेजर्ड बाय मेमोग्राम्स. अकॉर्डिंग टू द मेमोग्राम्स ब्रेस्ट डेंसिटी इज डिवाइडेड इनटू 4 stages. स्टेज सी एंड डी आर कॉल्ड एज डेंस ब्रेस्ट. तो वुमेन विथ डेंस ब्रेस्ट हैज 2-fold इंक्रीज इन द रिस्क ऑफ डेवलपिंग ब्रेस्ट कैंसर एज कम्पेयर टू द नॉर्मल डेंसिटी ब्रेस्ट. Bone mineral density. Bone mineral density is depends on the estrogen. So if
अगर पोस्ट मेनोपॉजल वुमन में बोन डेंसिटी अगर इंक्रीज मिल रही है तो उसके 60-70% ज्यादा चांसेस है कि उसको कैंसर डेवलप हो जाए, ब्रेस्ट कैंसर. सो बोन मिनरल डेंसिटी इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर इन पोस्ट मेनोपॉजल वुमन. नेक्स्ट है, क्या फिर फीमेल्स में ही ब्रेस्ट कैंसर होता है? नहीं, मेल्स में भी होता है. ब्रेस्ट कैंसर डज नॉट डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट द जेंडर, बट फीमेल्स मेल टू फीमेल रेशियो अपरेंटली फीमेल्स आर मोर कॉमन. वन मेल फीमेल टू मेल रेशियो इज 150-1. अगर 150 फीमेल में एक मेल पाया जाता है ब्रेस्ट कैंसर का. Another risk factor is socio-economic status. As already said, that high socio-economic status is one of the risk factor for the development of breast cancer. As compared to the low economic status, high economic status females are twicely risk for development of breast cancer. Due to there are multiple factors in high economic society या high economic status, such as late marriages and late birth of first child. These are the factors related with high economic status. Menstrual cycles are also associated with the breast cancer. So early menarche and late menopause is a definitive risk factors for development of breast cancer, because of breast tissues are exposed more to estrogen. Estrogen is the main culprit in development of a breast cancer. Early menarche and late menopause. Early menarche means the menarche started before the age of 12. There is 20% risk increased. And when the menopause after 55 years of age, then the risk increases 10%. Due to hyperestrogenic state in the body, hyperestrogenemia is a cause in the breast cancer. Second है exogenous hormone levels. After post menopause, some if a woman found with exogenous breast cancer, post menopause women with naturally high levels of certain endogenous hormones such as estrogen and progesterone have above twice the risk of developing breast cancer compared to the woman with the lowest risk, lowest levels of breast cancer. One of the another risk factors और डेवलपमेंट ऑफ नहीं है क्या हो गया? हेलो, कैन यू हियर मी? यस सर. हेलो, यू आर ऑडिबल राहुल, गो అరస్తాండ చూడు, ఆపిల్స్ ఉండదు అని పెట్టేయకూడదు, అరస్తాండ పెట్టే తినేస్తుంది. హలో Rahul sir, audible? Rahul, continue. Can you hear me? Yes, yes. Yes, Rahul. Can you hear me? Yes. Hello, can you hear me? Yes, yes.
So next subcategory of breast risk factors is reproductive factors. Number of clinical, animal, and epidemiological studies have clearly demonstrated that breast cancer is a hormonally mediated disease, and it is caused by repeated exposure of breast cells to circulating ovarian hormones. Reproductive factors associated with prolonged exposure to estrogen, such as nulliparity, early onset of menarche, delayed first birth, late menopause, decreased fertility, are among the most important risk factors for the breast cancer. So let us, the pregnancy is the reproductive, first reproductive factor. Higher parity and early age at the first birth was the inversely associated with the breast cancer. That is, it is a protective effect in the breast cancer. Nulliparous women are 15, the double risk. Nulliparous women have a double risk to develop breast cancer than a parous woman. So parity is a main factor. That's why it is called as a disease of nuns. Nuns mein marriage nahi hoti hai, na unka birth hota hai, isliye usko nuns disease bhi kehte hain breast cancer ko. Another fertility factor, that is reproductive factor related, is the fertility drugs. Nowadays multiple drugs are used to enhance the fertility. So these drugs are also associated with increased risk of breast cancers, such as another risk factor related with reproductive is a breastfeeding. Breastfeeding is a protective effect on a breast cancer. The risk of breast cancer was reduced by 4% for every 12 months of breastfeeding. Next is a hormone replacement therapy. Use of next is birth control pill. The use of oral contraceptives associated with small relative increased risk with breast cancer, particularly among the women who begin use before their first pregnancy. Risk apparently to diminish when women stop using after the 10 years, and it is similar to those who never used. The injectable prostaglandin only or contraceptive depot metroxy progesterone acetate does not seem to be linked with breast cancer. There are controversial studies and reports claims that there is birth control pills are not associated with the breast cancer, but some studies claim that it is associated with the breast cancer. Postmenopausal hormone therapy, HRT, hormone replacement therapy, is also definitely related with breast cancer. Current and recent post users of hormonal replacement therapy have higher risk of being diagnosed with breast cancer. Combination HRTs, HRTs are two types, combination and single. Combinations means estrogen plus progesterone, have 75% more chances to develop breast cancer than estrogen only HRT. Estrogen only HRT should be used long term, minimum 10 years. Then after 10 years, some risk, minimum risk is increased. Estrogen only HRT is minimum effect for development of a breast cancer. Since 2002, when the reports are published regarding the HRT therapy and breast cancer, there is drastically reduced the uses of hormone replacement therapies. Diet and personal activity are important risk factors, and 1/3 of the breast cancer cases can be prevented by lifestyle intervention through reducing alcohol intake, increasing fruits and vegetables, vegetable oil intake in the diet, increasing physical activity level. They conclude that 21% of breast cancer deaths worldwide are attributed to the alcohol use, overweight, obesity, and physical inactivity. So risk increases with excess body weight and weight gain. Risk of the breast cancer is about twice higher in women who are overweight or obese, because of fat is the largest source of estrogen, especially in postmenopausal women. Even within a normal range of BMI, hello, no slide change nahi ho raha hai, so main bhi beech mein band bhi ho gaya tha, maine usko change kar diya, dekhta hu synchronous. Okay.
हेलो सर, चेंज हो रही है देखो सर। नहीं है तो शेयर नहीं हो रही ना, ये वाली है ना, मैं तो ऊपर के बड़ा है। इसको म्यूट करो। तो
राहुल सर ठीक है सो लेट अस बिगिन सॉरी फॉर डिस्टर्ब नो प्रॉब्लम कंटिन्यू राहुल डाइट एंड फिजिकल एक्टिविटी आर द इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर्स एंड वन थर्ड ऑफ द ब्रेस्ट कैंसर कैन बी प्रिवेंटेड बाय मॉडिफिकेशन लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन रिड्यूस अल्कोहल इनटेक increased fruit and vegetables and vegetable oil intake in the diet, increasing physical activity level. So excess body weight, that is weight gain, obesity, risk of breast cancer is about 1.5 to 2 times higher in women who are overweight or obese because of the fat is the largest source of estrogen in postmenopausal women. Even within the normal range of BMI, higher level of body fat is also associated with increased risk of breast cancer. Meta-analysis found that for each 5 kilogram, about 11 pounds, gained during the adulthood, risk of postmenopausal breast cancer increases by 11%. Women who get regular physical activity have 10 to 20% lower risk of breast cancer compared to the women who are inactive. Numerous studies have examined the relationship between the food consumption and the breast cancer with mixed results. There are limited but growing evidences that high levels of fruit and vegetable consumptions may reduce the risk of HR positive, matlab hormone receptor positive breast cancers. Study also suggests that calcium rich diets may link with lower the risk of breast cancer. The effect of diet on breast cancer risk remains an active area for the research. Numerous studies have confirmed that alcohol consumption increases the risk of breast cancer in the woman by about 7 to 10% for each 10 gram of alcohol. Although mechanism is not well understood, alcohol may increase the risk indirectly by increasing estrogen and other hormone levels. Smoking. Initially, it was thought that smoking is not related with the breast cancer, and some research articles also published that smoking has no effect on breast cancer. But recent studies claim that smoking increases the risk of breast cancer. Other environmental risk factors are multiple, such as radiation is well-known risk factor for development of any type of a cancer, not only the breast cancer. Another is a diethyl silvestrol exposure is another risk factor. From 1940 to 1971, this drug is used for miscarriages to lower the risk of miscarriages. But after 70s, it was the women who have increased the risk of developing breast cancer compared to the women who does not have taken DES, diethyl silvestrol. लेने वाले females में 30% ज़्यादा risk पाया गया ब्रेस्ट कैंसर में, जबकि जो नहीं ले रही थी उसके बाद इसका रिड्यूस हो गया. मिस कैरेज के लिए अब ये ड्रग यूज नहीं करते हैं ट्रीटमेंट के लिए. मल्टीपल केमिकल्स आर यूज, जैसे परमानेंट हेयर डाइज केमिकल्स है, डीडीटी है, दैट आर ऑल्सो एसोसिएटेड लिंक्ड विद ब्रेस्ट कैंसर्स. एंड वन ऑफ द मोर फैक्टर इज नाइट शिफ्ट. मोस्ट स्टडीज ऑफ नर्सेज हु वर्क नाइट शिफ्ट्स एंड फ्लाइट अटेंडेंट्स हु एक्सपीरियंस सर्कैडियन रिदम डिस्ट्रप्शन कॉज्ड बाय क्रॉसिंग मल्टीपल टाइम जोन्स have found increased risk of breast cancer associated with long-term employment. Exposure to light at night disrupts the production of melatonin, a hormone that regulates sleep. Experimental evidence suggests that melatonin may also inhibit the growth of small established tumor or prevent the new tumors from developing. So shift work, particularly at the night, is probably the carcinogenic to humans. So these are the some risk factors. So some of the interesting fact that there is nothing you can do to decrease your breast cancer. Already said, you can change your lifestyle, diet, and exercise. Your breast cancer, one third cancers can be prevented. Breast cancers. So these are few misconceptions.
wearing a bra can cause breast cancer. No, it is not true. Uska koi relation nahi hai. Using antiperspirant also is a myth. This is also a myth. Carrying your cell phone in your bra is a myth. Consuming too much sugar can cause breast cancer. It is also a myth. Multiple abortion cannot be, it is not associated or linked with breast cancer. Breast implants are also not associated or linked with risk for the breast cancer. So what are the signs and symptoms of breast cancer? There are approximately 25 to 26 signs and symptoms described for the breast cancer. I have collected 7 to 8 most common signs and symptoms of breast cancer. The first is the most common. Breast cancer always causes a lump one can feel. Is it true? No, it is not true. Painless from mass is the most common presenting symptom among the women with the breast cancer, but it is not compulsory. Only 83% patients have lump in breast cancer patient. Second most common features of breast cancer, that is signs and symptoms observed, is the nipple abnormalities such as rash, discharge, retraction, scaling are the second most symptoms observed in 6.8% patients. Third most commonly observed symptom in the breast cancer is breast pains. Breast pain that is not associated or not related with women's menstrual period is the third most common observed symptom, that is 6.4% patients. Fourth most common symptoms observed is breast skin abnormalities such as dimpling, redness, skin thickening, edema are observed in 2% cases, while axillary lump is observed in 1 to 2% cases. Breast ulcerations are observed in 1.1% cases, and breast counter abnormalities observed in 1% cases. There are 24, more than 24 or 25 signs and symptoms, but that are very rare. So most common are these are the 7 to 8 symptoms are observed. I have graded them the descending according to descending. Change in size, shape, that is hair. So most common site of origin, what is the most common site of origin in breast cancer? Upper outer quadrant is the most common site of breast cancer. Why? Because maximum breast tissue is present in the upper outer quadrant. Those students who are preparing for the examination, competitive examination, upper outer quadrant is the most common site of breast cancer. Which is the least common site? Lower inner quadrant is the lowest common site. How much percent? 5%, only 5%. Why? The reason is the same. Least breast tissue is present in lower inner quadrant. So next we will move to the classification of breast cancer. Almost all the breast malignancies are adenocarcinomas. All other types such as squamous cell carcinoma, phalloid tumor, sarcomas and lymphomas are extremely rare in breast. So almost all carcinomas are adenocarcinomas. Adenocarcinomas are histopathologically again divided into two types. Carcinoma in situ that occurs in 15 to 30% patients, or invasive carcinoma that occurs in 70 to 85% cases. In situ carcinoma is again divided into ductal carcinoma in situ and lobular carcinoma in situ. Ductal carcinoma in situ occurs in 80% cases. Lobular carcinoma in situ occurs in 20% cases. Invasive carcinoma that is occur in 70 to 85% cases are again divided into invasive ductal carcinoma and invasive lobular carcinoma. One special cases are also included, that is Paget's disease of nipple is also invasive ductal, included under the invasive carcinoma. So ductal invasive, whether it is ductal or lobular, again subdivided or subclassified into non-specific type, medullary, mucinous, tubular, among which serous,
that is non-specific type, not specific cells are described, that is serous fibrosis, like productive fibrosis are 80%, and among which that's medullary, mucinous, antibullar are extremely rare. That's for the MCQs. The non-specific type is the most common, ductal invasiocarcinoma and ductal lobular carcinoma. Another newest classification is molecular classification. According newer classification is divided into the hormone status, the receptor status divided into five subtypes, molecular subclassification, subdivided into five. There are multiple subclassifications. Thus, I have collected five most common. So liminal type A. Liminal type A is the most common, in which HR, matlab ER, estrogen receptor positive, progesterone receptor positive, and HER2 receptor, human epithelial growth factor receptor gene, that is HER2 receptors are negative. Hormone receptors, there are two types of hormone receptor, estrogen and progesterone. Both are present in liminal 1, variety liminal 1, and BRCA2 mutation is present. The prognosis is comparatively good. Second is liminal type B, in which HER2 is positive. HER2 positive is the worst sign. And hormone receptors, that is estrogen and progesterone, are present. And BRCA2 mutation is also present. And it is poor prognosis as compared to liminal type A. Type third is HER2, human epithelial growth factor receptor gene, HER2 receptor positive, is a third molecular subclassification in which HER2 is positive, as the name suggests. Then hormone receptor, that is ER negative, PR negative, estrogen receptors are negative, progesterone receptors are negative, and it is also a poor prognosis. Fourth is a basal type, that is triple negative, HER2 negative, estrogen negative, progesterone negative, and it has a worst prognosis, and it is associated with BRCA1 mutation. Fourth, fifth, that is newly added classification, is claudin law associated. Molecular classification is claudin law associated. This is newly added, in which the claudin is a protein that is expressed in the genetic profiling, and this type is adhesion molecules are low. So this is a rare type, just I mentioned here. After the classification, let us move to the screening. Is there need of a screening? What is the aim of screening? Goal of screening is to detect or catch the cancer at early stage and treat them at early stage, so that the rate of survival is higher after early detection and early treatment. So kiska screening karna chahiye? Who is the subjects for screening? All women are subjects to screening. According to risk, women are divided into no risks, yeah, low risk, moderate risk, and high risk women. So in low risk women, who are included in low risk? जिनकी कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं है, जिनकी एज लेस देन 40 है, वो लो रिस्क है. जिसमें कोई रिस्क फैक्टर डिटेक्टेड नहीं है और जिसका एज लेस देन 40 है, वो लो रिस्क पेशेंट है. तो लो रिस्क पेशेंट्स में दो स्टेजेस है उसके, दो एग्जामिनेशन, एक तो सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन एंड क्लिनिकल एग्जामिनेशन. देयर आर द टू मोडालिटीज इन लो रिस्क वुमेन्स. सो सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन इज रेगुलरली एग्जामिन यूर ब्रेस्ट and report if any abnormality found, that is cell breast examination. Clinical breast examination after age of 30 साल एज के बाद हर 3 साल में आपका क्लिनिकल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करा लेना चाहिए. दिट इज फॉर द क्लिनिक स्क्रीनिंग पर्पज. देन मॉडरेटली रिस्क वुमेन्स. मॉडरेटली रिस्क वुमेन्स कौन है? जिसमें इन्वेजिव ब्रेस्ट कैंसर की, प्रीवियस इन्वेजिव ब्रेस्ट कैंसर की हिस्ट्री है, जिसमें लोबुलर कार्सिनोमा इन सिट्यू और डक्टल कार्सिनोमा इन साइटो की हिस्ट्री है, अटिपिकल लोबर हाइपरप्लासिया है, अटिपिकल डक्टल हाइपरप्लासिया की हिस्ट्री है, ये मॉडरेटली रिस्क परसेंटेज स्क्रीनिंग के लिए. उसके लिए दो मॉडलिटीज हमारे पास है, मेमोग्राम्स एंड अल्ट्रासाउंड एंड MRI.
तो स्क्रीनिंग में ब्रेस्ट एग्जामिनेशन, मतलब मैं नेक्स्ट स्लाइड पे जाता हूँ, ट्रिपल असेसमेंट में क्लिनिकल इमेजिंग एंड हिस्टोपैथोलॉजिकल पैथोलॉजी रीड एट एज हिस्टोपैथोलॉजी. सो क्लिनिकल में एग्जामिनेशन, दैट इज टू टाइप्स ऑफ एग्जामिनेशन, सेल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन एंड क्लिनिकल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन. इमेजिंग आर थ्री टाइप्स, मेमोग्राम्स, अल्ट्रासोनोग्राफी एंड न्यूली एडेड MRIs. सो फॉर स्क्रीनिंग पर्पजेज मेमोग्राम इज द फर्स्ट एंड डेफिनेटिव. सो आफ्टर एज ऑफ 40 पर ईयर एनुअल, तो अल्ट्रासाउंड फिर किस में करा जाना चाहिए? तो अल्ट्रासाउंड इज रिस्क, जिसमें रिस्क ग्रुप है, रिस्क ऑलरेडी डिस्क्राइब हु आर एट रिस्क, उनका अल्ट्रासाउंड और करा लेना चाहिए. तो अल्ट्रासाउंड जो है लेस देन 35 ईयर्स या लेस देन 40 ईयर्स में और रिस्क में है, तो उसमें अल्ट्रासाउंड करा लेना चाहिए, बिकॉज 40 ईयर्स के बिलो मेमोग्राम करना नहीं चाहिए, क्योंकि ब्रेस्ट की डेंसिटी जो है वो डेंस रहती है, इसलिए उसमें मेमोग्रामिक फाइंडिंग्स प्रॉपरली नहीं मिल पाते हैं, तो उसमें अल्ट्रासाउंड. सेकंड, अल्ट्रासाउंड का फायदा ये है कि जो हम एक्सिला है, एक्सिलरी लिम्फ नोड का मेटास्टेसिस या इन्वॉल्वमेंट भी हम अल्ट्रासाउंड से फाइंड कर सकते हैं, तो मॉडरेटली रिस्क है. फिर हम MRI किस में कर लेना चाहिए? MRI के इंडिकेशंस दो है, हाई रिस्क पेशेंट्स, इसी में जैसे प्रीवियस आपने सर्जरी हुई है ब्रेस्ट कैंसर की, स्कार मार्क है, तो आपको उसका रिकरेंस और स्कार मार्क में अल्ट्रासाउंड में पता नहीं चलेगा, उसके लिए MRI की यूज़ कर लेना चाहिए. दूसरा, इम्प्लांट्स के साथ अगर है तो आप उसमें अल्ट्रासाउंड नहीं कर सकते, तो उसमें MRI यूज़ कर लेना चाहिए स्क्रीनिंग के लिए. तो हाई रिस्क पेशेंट्स कौन है फीमेल्स में स्क्रीनिंग के लिए? जिसकी फैमिली हिस्ट्री है, जिसके फैमिली में 1 या 2 रिलेटिव्स में ब्रेस्ट कैंसर पाया गया है, वो हाई रिस्क पेशेंट्स है. जेनेटिक प्री डिस्पोजिशन, जिसके BRCA1 BRCA2 पॉजिटिव है स्क्रीनिंग में, वो सब हाई रिस्क में है, ये सब उसकी रूटीन स्क्रीनिंग कर लेनी चाहिए. तो ब्रेस्ट एग्जामिनेशन, सेल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन शुड बी स्टार्टेड एट द एज ऑफ 20, आफ्टर एज ऑफ 30 क्लिनिकल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन एवरी 3 ईयर्स पे करा लेना चाहिए, आफ्टर एज ऑफ 40 मेमोग्राम्स ईयरली करा लेने चाहिए, और अल्ट्रासाउंड मेमोग्राम एंड अल्ट्रासाउंड अबव एज ऑफ 40 अगर हाई रिस्क है और अबव एज ऑफ 40 है तो इसको करते रहना चाहिए, एंड अल्ट्रासाउंड एंड MRI जब स्पेशल इंडिकेशंस है तब उसका स्क्रीनिंग के लिए यूटिलाइज कर लेना चाहिए. सो दिस ट्रीटमेंट असेसमेंट, ट्रिपल असेसमेंट मेथड्स जो है वो डायग्नोसिस के लिए भी यूज करना चाहिए. सो क्लिनिकल इमेजिंग एंड पैथोलॉजी आर ऑल्सो यूजफुल फॉर द डायग्नोसिस ऑफ ब्रेस्ट कैंसर, एंड कॉन्फिडेंस इंटरवल इज 99.9% में हम एक्यूरेसी है, एक्यूरेटली डायग्नोस कर सकते हैं. बाय दीज थ्री मेथड्स वी कैन डायग्नोस 99.9% एक्यूरेट ब्रेस्ट कैंसर. तो मैंने जैसे डिस्क्राइब किया है कि क्लिनिकल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन है 20 टू 30 ईयर्स के बीच में शुरुआत कर लेनी चाहिए, आफ्टर 30 ईयर्स एवरी 3 ईयर्स में कर लेना चाहिए, आफ्टर 40 ईयर्स में इसको पर ईयर कर लेना चाहिए. सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन 20 ईयर्स से ही शुरू कर लेनी चाहिए. दिस आर द एग्जामिनेशन रिलेटेड पार्ट. इमेजिंग मेमोग्राम्स एंड ब्रेस्ट अल्ट्रासाउंड आर ऑलरेडी डिस्क्राइब. देन केम टू द नेक्स्ट पॉइंट, बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजी. हिस्टोपैथोलॉजी या हिस्टोपैथोलॉजी इज डिवाइडेड इनटू 3 टाइप्स, फाइन नीडल बायोप्सी दैट इज FNAC, कोर नीडल बायोप्सी एंड सर्जिकल बायोप्सी. सो फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन फॉर द ब्रेस्ट लंप, एनी ब्रेस्ट लंप इज FNAC, बट FNAC में डक्टल कार, कोई भी डक्टल इन साइटू और इन्वेजिव कार्सिनोमा में वी आर नॉट able to differentiate between invasive and in situ carcinomas. So its limitation is it cannot differentiate between in situ or invasive carcinomas. Lekin first breast lump ka agar patient aata hai to first investigation hai FNAC. Definitive and best investigation hai surgical biopsy, whether it is excisional or incisional. So definitive kaun sa hai? To surgical biopsy, whether it is incisional or excisional. प्रीफर्ड मेथड कौन सी है फिर? कोर नीडल बायोप्सी. कोर नीडल बायोप्सी के दो प्रकार टाइप्स हैं, स्टीरोस्टैटिक और USG गाइडेड. स्टीरोस्टैटिक मतलब एक फिक्स पोजीशन में पेशेंट को लिटा के उसमें से एनेस्थेटिक, लोकल एनेस्थेटिक इंजेक्ट करा के बेस्ट टिश्यू को थोड़ी सी वाइडर डायमेंशन के नीडल एज कंपेरेटिव टू फाइन नीडल बायोप्सी से लेकर टिश्यू लेकर उसका
एनालिसिस करना है, वायरलेस यूएसजी गाइडेड में, यूएसजी गाइडेड में यूएसजी और सैम्पलिंग साइमल्टेनियसली किए जाते हैं और उसका एनालिसिस किया जाता है. सर्जिकली ऑलरेडी टोल्ड यू इंसिजनल एंड एक्सिजनल. सो जब हमारा पास स्पीसमैन है, हिस्टोलॉजिकल स्पीसमैन है, तो हमें उसमें क्या क्या देखना चाहिए हिस्टोलॉजिकल या पैथोलॉजिस्ट को. तो हिस्टोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का हमें मल्टीपल यूज है. हिस्टोलॉजिकली हम वेदर इट इज बिनाइन और मैलिग्नेंट पता कर सकते हैं, उसका टाइप पता कर सकते हैं, इन्वेजिव है, नॉन इन्वेजिव है, एडेनोकार्सिनोमा है, स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा है. थर्ड, उसका इन्वेजिवनेस पता कर सकते हैं, ऑलरेडी डिस्क्राइब. इसका मेटास्टेसिस पता कर सकते हैं कि लिम्फ नोड में मेटास्टेसिस हो गया है या नहीं है. फोर्थ, उसमें लिम्फ नोड इन्वॉल्व है या नहीं है, ये भी पता कर सकते हैं. और फैक्टर्स कंसिडरिंग ड्यूरिंग द हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन, जब हम स्लाइड को देख रहे हैं तो पैथोलॉजिस्ट को क्या देखना चाहिए. सो तीन फैक्टर्स देखने चाहिए कि ग्रेडिंग, ब्रेस्ट कैंसर ग्रेडिंग अकॉर्डिंग टू सेलुलर मॉर्फोलॉजी, द ब्रेस्ट कैंसर इज ग्रेडिंग इनटू 3, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर. तो सेलुलर स्ट्रक्चर्स के लिए डिफ्रेंशिएशन कितना है, न्यूक्लियर चेंजेस कितना है, प्लियोमॉर्फिज्म कितना है, इसके अकॉर्डिंग उसको 3 स्टेजेस में डिवाइड, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर. सो इसकी हमें ट्रीटमेंट के लिए इसका यूज हो जाता है. सेकंड है कि हार्मोन रिसेप्टर स्टेटस हमें बायोप्सी से के समय पर, बायोप्सी के बाद पता चल जाता है. तो ऑलरेडी टोल्ड कि रिसेप्टर हमें 3 रिसेप्टर्स होते हैं, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन एंड HER2 रिसेप्टर पॉजिटिव है या नहीं है, इसका स्टेटस हमें पता चल जाता है. अगर हार्मोन रिसेप्टर पॉजिटिव है इट इज़ अ गुड साइन, लेकिन अगर HER2 रिसेप्टर पॉजिटिव इट इज़ अ वर्स्ट साइन. क्योंकि हार्मोन रिसेप्टर पॉजिटिव है मतलब आपका जो कैंसर है वो एंटी एस्ट्रोजन या एंटी हार्मोन ड्रग्स को रिस्पॉन्ड करेगा, लेकिन अगर HER2 रिसेप्टर पॉजिटिव है तो आपको स्पेसिफिक टारगेटेड थेरेपीज यूज करनी पड़ेगी उसको ब्लॉक करने के लिए. तो तीन स्टेज क्या क्या देखना है हमको, एक तो उसकी ग्रेडिंग करनी है, स्टेटस है देखना है कि डिफ्रेंशिएटेड है, वेल डिफ्रेंशिएटेड है या पोअरली डिफ्रेंशिएटेड है, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर. सेकंड, हार्मोन स्टेटस, कौन सा हार्मोन रिसेप्टर स्टेटस, एस्ट्रोजन पॉजिटिव है या नहीं है, प्रोजेस्टेरोन पॉजिटिव है या नहीं है. एंड थर्ड, HER2 स्टेटस उसका पता चलेगा कि वेदर इट इज HER2 रिसेप्टर पॉजिटिव है या HER2 रिसेप्टर नेगेटिव है. तो इतना हमारा वर्कअप हो जाएगा बिफोर हमारे पास ट्रीटमेंट के पहले, इतना वर्कअप चाहिए कि उसके अकॉर्डिंग इतना अगर आपके पास इंफॉर्मेशन है तो आप अपनी स्ट्रेटजी, मैनेजमेंट स्ट्रेटजी प्लान कर सकते हैं. उसके पहले हम उसका स्प्रेड ऑफ डिसीज जानते हैं. सबको पता है कि स्प्रेड इसका डायरेक्ट इन्वेजन, लिम्फेटिक रूट एंड डिस्टेंस स्प्रेड. सो डायरेक्ट इन्वेजन ये जो है ट्रैवल अलॉन्ग विद द डक्ट्स, दैट इज कार्सिनोमा इन सीटू साइटू है, तो डक्ट के थ्रू वो ट्रैवल होता है. या सेकंड, वो बेसमेंट मेम्ब्रेन, एपिथेलियल बेसमेंट मेम्ब्रेन को क्रॉस करके सराउंडिंग टिश्यू को इन्वेड करता है, इट इज ऑल्सो लोकल इन्वेजन. थर्ड, कैन ग्रो अलॉन्ग विथ ब्लड वेसल वॉल्स एंड स्प्रेड इन टू डीप लिम्फेटिक्स ऑफ डर्मिस और स्किन. तो लिम्फेटिक वेसल्स को ये इन्वाइट करता है स्किन के, जिसकी वजह से एक स्पेसिफिक चेंज आता है स्किन में, उसका नाम है प्यूडी ऑरेंज. और फोर्थ, अल्सरेशन ऑफ द स्किन एंड इनफिल्ट्रेशन ऑफ द स्किन. तो लोकल इन्वेजन टू डक्ट में होता है, दैट इज इन साइटू इन्वेजन होता है, सराउंडिंग टिश्यू को इन्वेड करता है, थ्रू ब्लड वेसल्स के थ्रू लिम्फेटिक्स को इन्वेड करता है, जिसमें स्किन चेंजेस आते हैं सच एज यूडी ऑरेंज एक्सेट्रा और इडिमा. ठीक है, फोर्थ है अल्सरेशन एंड इनफिल्ट्रेशन हो जाता है, ये सब डायरेक्ट या लोकल इन्वेजन में आता है. मोस्ट कॉमन स्प्रेड इज लिम्फेटिक रूट. तो लिम्फेटिक रूट में सबसे मोस्ट कॉमनली अफेक्टेड लिम्फ नोड है एक्सिलरी लिम्फ नोड्स, सेकंड मोस्ट कॉमन अफेक्टेड है इंटरनल मेमोरी लिम्फ नोड्स एंड थर्ड मोस्ट है सुप्राक्लाविकुलर और इंट्राक्लाविकुलर लिम्फ नोड्स. सो लिम्फ नोड स्टेटस इन्वेड का बहुत से मल्टीपल फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि साइज ऑफ ट्यूमर और लिम्फ नोड स्टेटस इसका रिलेशन है, हिस्टोलॉजिकल ग्रेडिंग और लिम्फ नोड्स इन्वॉल्वमेंट का स्टेटस का ग्रेडिंग है, लिम्फोवैस्कुलर इन्वेजन है या नहीं है हिस्टोपैथोलॉजिकली उसका और लिम्फ नोड का रिलेशन है, एज कितने फैक्टर्स है उसमें भी लिम्फेटिक्स पे डिपेंड करेगा. सो यूजुअली मल्टीपल फैक्टर्स आर अफेक्टेड, रेस के अनुसार भी मल्टीपल फैक्टर्स है. डिस्टेंस स्प्रेड इज रेयर इन द ब्रेस्ट कैंसर. ब्लड स्प्रेड, ब्लड रूट से स्प्रेड होता है
The most common site is bone. Second, lung. Third, pleura. Fourth, liver. Fifth, brain. So bone में भी सबसे commonest है lumbar vertebra. Second commonest है femur. थर्ड कॉमनेस्ट है थोरासिक वर्टिब्रा LFT. बोन में LFT याद रखिए, मोस्ट कॉमन L लंबर वर्टिब्रा, F फॉर फीमर एंड T फॉर थोरासिक वर्टिब्रा. सो व्हाट इज द कॉमनेस्ट कॉज ऑफ डेथ इन ब्रेस्ट कैंसर? सो मेटास्टेटिक प्लूरल इफ्यूजन इज द कॉमनेस्ट कॉज ऑफ डेथ इन ब्रेस्ट कैंसर. क्वेश्चन फॉर MCQs. Metastatic pleural effusion is the commonest cause of death in breast cancer patient. Most common distant site of metastasis is bone. Bone mein kya hai? Vertebra, lumbar vertebra pehle, femur second and thoracic vertebra third. ye to uska spread ho gaya disease ka. Classification, jab tak aapko classification pata nahi hai, TNM classification and staging pata nahi hai, tab tak aap ब्रेस्ट कैंसर की ट्रीटमेंट प्लान कर ही नहीं सकते हैं. जब आपको ये पता नहीं है मतलब यू आर नॉट एलिजिबल फॉर द मैनेजमेंट, या आपको ट्रीटमेंट नहीं प्लान कर सकते हैं. सो TNM क्लासिफिकेशन है या अमेरिकन जॉइंट कमिटी ऑन कैंसर AJCC है, ये कॉमनेस्ट यूज है. तो T स्टैंड फॉर द ट्यूमर साइज, N फॉर लिम्फ नोड एंड M फॉर मेटास्टेसिस. तो T ट्यूमर साइज, ये सबको मेमोराइज होना चाहिए, टिप ऑफ टंग पे होना चाहिए. इसमें न समझने वाला नहीं है, ये आपको इसको मेमोराइज करने वाली थिंग है. स्टेजिंग एंड क्लासिफिकेशन, तो TX मतलब ट्यूमर, टी फॉर ट्यूमर, X मतलब नहीं है, ट्यूमर कैनॉट बी एसेस्ड, TX. T0, नो एविडेंस ऑफ प्राइमरी ट्यूमर, कोई प्राइमरी ट्यूमर का आपके पास एविडेंस नहीं है. TIS, उसको सब अगर साथ सब क्लासिफाइड है कि डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू, लोबुलर कार्सिनोमा इन सीटू एंड TIS पैजेट्स कि पैजेट डिसीज ऑफ निपल. ये तो TIS के तीन, डक्टल, लोबुलर एंड पैजेट्स डिसीज. सो नो एविडेंस के बाद आता है T1. T1 मतलब ट्यूमर लेस देन 2 सेंटीमीटर ऑफ साइज, ट्यूमर का साइज लेस देन, प्राइमरी ट्यूमर लेस देन 2 सेंटीमीटर, वो अगेन डिवाइडेड इनटू 4 सब टाइप्स. T1 MIC मतलब माइक्रो इन्वेजन, ट्यूमर है जस्ट बेसमेंट मेम्ब्रेन को क्रॉस करके फ्यू mm, जस्ट 1 or 2 mm को तक उसकी ग्रोथ का साइज रहता है, दैट इज TMIC. T1 MIC ट्यूमर विथ माइक्रो इन्वेजन. T1A क्या है? T1A है कि ट्यूमर साइज बिटवीन लेस देन 5 mm, 1.1 टू 5 mm के, 1 से 5 mm के बीच में अगर ट्यूमर है तो T1A. T1B क्या है? 5 से लेकर 10 mm तक का अगर उसका साइज है तो T1B. ट्यूमर साइज 10 mm से ज़्यादा लेकिन 2 सेंटीमीटर से कम है तो ये T1C. तो T1 याद रखिए, ट्यूमर साइज लेस देन 2 सेंटीमीटर, उसको आप सब क्लासिफाइड करिए 4 इसमें. T1 MIC माइक्रो इन्वेजन लेस देन 2 mm, T1A, T1B, T1C ट्यूमर साइज बिटवीन 1 mm टू 5 mm, T1A ट्यूमर साइज बिटवीन 5 mm टू 10 mm, T1B ट्यूमर साइज बिटवीन 10 mm टू 2 सेंटीमीटर मतलब 1 सेंटीमीटर टू 2 सेंटीमीटर, T1C. तो प्राइमरी ट्यूमर का साइज 2 सेंटीमीटर है, ये इतने स्टेज में उसको डिवाइड किया. ट्यूमर टू, T2 क्या है? ट्यूमर साइज 2 सेंटीमीटर से ज़्यादा है लेकिन 5 सेंटीमीटर से कम है, इसका कोई सब क्लासिफिकेशन नहीं है. ईजीएस्ट है T2, कोई क्लासिफिकेशन नहीं है उसका, 2 सेंटीमीटर से ज़्यादा लेकिन 5 सेंटीमीटर से कम. T3 क्या है? ट्यूमर साइज मोर देन 5 सेंटीमीटर, ये T3. T4 ट्यूमर ऑफ एनी साइज विथ डायरेक्ट एक्सटेंशन टू द चेस्ट वॉल और स्किन. सो उसको 4 स्टेज में सब डिवाइड किया है, T4A, T4B, T4C एंड T4D. अगर T4E मतलब एक्सटेंशन टू द चेस्ट वॉल, बट एक्सक्लूड वो पेक्टोरलिस
मसल्स इसमें एक्सक्लूड रहते हैं, ये एमसीक्यूज के लिए जरूरी है. एक्सटेंशन टू चेस्ट वॉल एक्सक्लूडिंग पेक्टोरलिस मसल्स. T1A चेस्ट वॉल फर्स्ट. T1B क्या है? इन्वॉल्वमेंट ऑफ स्किन, मतलब स्किन में, चेस्ट वॉल की स्किन, दो चेस्ट वॉल एंड स्किन. स्किन में इडिमा है, अल्सरेशन है, सैटेलाइट नोड्यूल्स है. तो स्टेज फोर्थ सी क्या है? बोथ इन्वॉल्व, चेस्ट वॉल एंड स्किन. एंड स्पेशल सब कैटेगरीज बनाई गई है, इंफ्लामेटरी कार्सिनोमा ऑफ ब्रेस्ट, ये डायरेक्टली स्टेज फोर्थ में डिवाइड है, फर्स्ट प्रोग्नोसिस है इसका, इंफ्लामेटरी कार्सिनोमा ऑफ ब्रेस्ट. इसका रेयर है ये, इट इज द रेयरेस्ट, बट इट इज प्लेस्ड इन स्टेज T4D. सो ये T हो गया ट्यूमर साइज, मतलब प्राइमरी ट्यूमर का साइज कितना है. देन लिम्फ नोड स्टेटस, नोड्स इन्वॉल्व. तो लिम्फ नोड क्या, रीजनल लिम्फ नोड्स आर नॉट असेस्ड. NX, N0, नो लिम्फ नोड इज मेटास्टेसिस ऑकर्ड. N1, N2 और N3, इसको फिर सब क्लास में. N1 मतलब क्या है? इप्सिलैटरल मूवेबल लिम्फ नोड्स आर इन्वॉल्व. इप्सिलैटरल मूवेबल लिम्फ नोड्स, इप्सिलैटरल मूवेबल लिम्फ नोड्स N1, बट Level 1 and Level 2, रिमेंबर Level 1, Level 2, इप्सिलैटरल मूवेबल लिम्फ नोड्स. देन N2 क्या है? N2 है इप्सिलैटरल मूवेबल लिम्फ नोड्स, बट इट इज फिक्स्ड और मैटेड, प्लस इप्सिलैटरल इंटरनल मेमोरी लिम्फ नोड्स विथ एब्सेंस ऑफ एक्सिलरी लिम्फ नोड मेटास्टेसिस, बोथ इंक्लूड्स इन N2. सो N2 को स्टेज N2A एंड N2B में सब क्लासिफाई कर सकते हैं. तो N2A क्या है? मेटास्टेसिस इन इप्सिलैटरल लेवल फर्स्ट एंड लेवल सेकंड एक्सिलरी लिम्फ नोड्स दैट आर फिक्स्ड. ठीक है, इप्सिलैटरल फिक्स्ड एक्सिलरी लिम्फ नोड और N2A. तो N2B क्या है? मेटास्टेसिस ओनली टू इंटरनल मेमोरी लिम्फ नोड्स दैट आर फिक्स्ड, बट इप्सिलैटरल एक्सिलरी लिम्फ नोड्स आर नॉट इन्वॉल्व इन N2B. देन N2-3 क्या है? N2-3 में इप्सिलैटरल इंफ्राक्लेविकुलर लिम्फ नोड्स विथ और विदाउट लेवल फर्स्ट लेवल सेकंड इन्वॉल्वमेंट एंड इप्सिलैटरल इंटरनल मेमोरी लिम्फ नोड्स. इसमें इप्सिलैटरल जो क्लेविकुलर लिम्फ नोड्स है उसमें ऐड किए गए हैं N2-3 में. N2-3 को अगेन हम सब क्लासिफाई किए हैं कि N2-3A, N2-3B, N2-3C. तो N2-3 क्या है? मेटास्टेसिस इन इप्सिलैटरल इंफ्राक्लेविकुलर लिम्फ नोड्स स्टेज ए में. N3 स्टेज N3A N3B क्या है? मेटास्टेसिस इन इप्सिलैटरल इंटरनल मेमोरी लिम्फ नोड्स प्लस एक्सिलरी लिम्फ नोड्स. इंफ्राक्लेविकुलर भी इन्वॉल्व है और एक्सिलरी भी इन्वॉल्व है. देन बी सी क्या है? मेटास्टेसिस इन इप्सिलैटरल सुप्राक्लेविकुलर लिम्फ नोड्स. ये याद रखिए, उसको सबको आना चाहिए ये चीज़ें. ये रिपीटेडली चेंज भी होता रहता है EGCC का क्लासिफिकेशन, सो उसको अपडेट होते रहते हैं, उसको चेंज करिए. M0 फॉर मेटास्टेसिस, M फॉर मेटास्टेसिस, M0 नो मेटास्टेसिस, M1 मेटास्टेसिस ऑकर्ड एट एनी साइट. सो स्टेज फर्स्ट, स्टेजिंग एंड TNM क्लासिफिकेशन, ट्रीटमेंट प्लान करने के लिए जैसे मैंने बताया. तो स्टेज फर्स्ट क्या है? स्टेज 0 नॉन इन्वेजिव ब्रेस्ट कैंसर, कोई ब्रेस्ट स्प्रेड नहीं हुआ है, हेड स्प्रेड ब्रेस्ट टिश्यू के में स्प्रेड ही नहीं हुआ है, नॉन इन्वेजिव, स्टेज 0. स्टेज 1 क्या है? less than 2 cm, T1 और लिम्फ नोड में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ये स्टेज 1 है. less than 2 cm, ट्यूमर साइज इज less than 1 cm और लिम्फ नोड कोई इन्वॉल्व नहीं है, स्टेज फर्स्ट है. स्टेज 2 क्या है? स्टेज 2 को मैंने A और B में डिवाइड करते हैं. इसमें अगर T1 है और लिम्फ नोड इन्वॉल्व है, T1 मतलब less than 2 cm लिम्फ नोड प्लस लिम्फ नोड इन्वॉल्व है, N1 T1 plus N1,
इट इज स्टेज वन, या ट्यूमर का साइज 2 सेंटीमीटर से ज्यादा है लेकिन 5 सेंटीमीटर से कम है लेकिन लिम्फ नोड्स नहीं है, तो भी ये स्टेज सेकंड ए में आता है। स्टेज सेकंड ए लेस देन 2 सेंटीमीटर प्लस लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट, और ट्यूमर का साइज 2 से 5 सेंटीमीटर के बीच में लेकिन लिम्फ नोड इन्वॉल्व नहीं है, ये स्टेज सेकंड ए। स्टेज सेकंड बी क्या है? ट्यूमर का साइज जो है 2 से 5 सेंटीमीटर और लिम्फ नोड इन्वॉल्व है, या ट्यूमर का साइज 5 सेंटीमीटर से ज्यादा है लेकिन लिम्फ नोड इन्वॉल्व नहीं है, ये स्टेज 2B में आता है। रिपीट करें, स्टेज फर्स्ट ए। राहुल स्लाइड्स आर नॉट विजिबल, N1 स्लाइड्स, स्लाइड पावर पॉइंट इज नॉट विजिबल, T2 N0 स्टेज सेकंड ए। स्टेज सेकंड बी क्या है? T3 N0 या नहीं T2 N0 या T3 N0, T3 N1 सेकंड बी ट्यूमर साइज बिटवीन 2 to 5 सेंटीमीटर दैट इज T2 लिम्फ नोड इन्वॉल्व दैट इज N1, तो T2 N1 और T3 N0 स्टेज 2B है। स्टेज 3 में 3 सब कैटेगरीज है। स्टेज 3A की ट्यूमर साइज जो है 5 सेंटीमीटर से छोटा या 5 सेंटीमीटर है और लिम्फ नोड्स इन्वॉल्व है, तो स्टेज ए है। इस स्टेज का ट्यूमर का साइज जो है 5 सेंटीमीटर या उससे छोटा है और मैटेड लिम्फ नोड्स है, फिक्स्ड है लिम्फ नोड्स, एंड स्टेज फर्स्ट है ये। स्टेज सेकंड क्या है? थर्ड बी है ट्यूमर का साइज एनी ट्यूमर साइज लेकिन स्कीन या चेस्ट वॉल को इन्वॉल्व है, तो स्टेज थर्ड बी। स्टेज थर्ड सी क्या है? कोई भी साइज हो T1 T2 T3 और स्किन चेस्ट वॉल और लिम्फ नोड के इन्वॉल्व है, देन इट इज स्टेज 3। एंड स्टेज फोर्थ क्या है? मेटास्टेसिस इज द स्टेज 4th। मेटास्टेसिस इज द स्टेज 4th। सो स्टेजिंग आप याद रखिए, उसको ट्राई करने की कोशिश करिए। सो लेट अस मूव टू द ट्रीटमेंट मोडालिटीज। ऑल ब्रेस्ट कैंसर्स आर ट्रीटेड प्रीटी मच द सेम वे? नहीं, सबके ट्रीटमेंट मोडालिटीज अलग अलग है। करंट ट्रीटमेंट फॉर द ब्रेस्ट कैंसर इन्वॉल्व्स द कॉम्बिनेशन ऑफ थेरेपीज इंक्लूडिंग सर्जरी, रेडिएशन, हार्मोनल थेरेपी, कीमोथेरेपी बेस्ड ऑन स्टेज ऑफ अ डिसीज, स्टेटस ऑफ एस्ट्रोजन रिसेप्टर, स्टेटस ऑफ प्रोजेस्टेरोन रिसेप्टर, स्टेटस ऑफ ह्यूमन एपिथेलियल ग्रोथ फैक्टर रिसेप्टर। सो ऑल दिस फैक्टर प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल। इसके सिवा और भी फैक्टर्स हैं, जैसे एज है, सोशल स्टेटस है, ये भी हमें ट्रीटमेंट मोडालिटी डिसाइड करने के लिए हेल्प करते हैं। तो इतने मल्टी मॉडल, मतलब मल्टी मॉडलिटी ट्रीटमेंट अवेलेबल है फॉर द डिसीज ब्रेस्ट कैंसर। तो सबसे पहले सर्जरी हम डिसाइड करते हैं। सर्जरीज कौन से अवेलेबल है? सो उसके टर्मिनोलॉजीज याद रखिए, सिंपल और टोटल मस्टेक्टोमी। तो सिंपल मस्टेक्टोमी क्या है? रिमूवल ऑफ ऑल ब्रेस्ट टिश्यू एंड निप्पल एरियोला कॉम्प्लेक्स एंड स्किन। लिम्फ नोड्स आर नॉट, इसमें लिम्फ नोड का नहीं निकाले जाते हैं, लिम्फ नोड्स आर प्रिजर्व्ड, कोई लिम्फ नोड का एक्सीजन इसमें नहीं है। इट इज अ सिंपल टोटल मस्टेक्टोमी। सेकंड है एक्सटेंडेड सिंपल मस्टेक्टोमी। क्या है? सिंपल मस्टेक्टोमी प्लस रिमूवल ऑफ लेवल फर्स्ट लिम्फ नोड्स, इट इज अ एक्सटेंडेड सिंपल मस्टेक्टोमी। मॉडिफाइड रेडिकल मस्टेक्टोमी क्या है? इट रिमूव्स ऑल ब्रेस्ट टिश्यू, निप्पल एरियोला कॉम्प्लेक्स, स्किन, लेवल फर्स्ट एंड लेवल सेकंड एक्सिलरी लिम्फ नोड। इसमें एक लेवल एक्सिलरी लिम्फ नोड का एक्स्ट्रा निकाला है, इसलिए ये है मॉडिफाइड रेडिकल मस्टेक्टोमी। देन हेल्स्टेट्स रेडिकल मस्टेक्टोमी क्या है? रेडिकल मस्टेक्टोमी, उसमें सभी ब्रेस्ट टिश्यू, सभी लेवल के लिम्फ नोड्स निकाले जाते हैं। रिमूव्स ऑल ब्रेस्ट टिश्यू एंड स्किन, निप्पल एरियोला कॉम्प्लेक्स, पेक्टोरलिस मेजर, पेक्टोरलिस माइनर मसल्स एंड लेवल फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड एक्सिलरी लिम्फ नोड्स। तो सर्जरीज, मल्टीपल सर्जरी के ऑप्शंस हैं। सो सम ऑफ देम आर द
टर्मिनोलॉजीज में बता रहा हूँ आपको। तो लंपेक्टोमी क्या है, ये सब ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी के लिए लंपेक्टोमी, वाइड एक्सीजन एंड कॉन्ट्रैक्टोमी आर मॉडलिटीज फॉर ब्रेस्ट कंजर्वेटिव सर्जरी। तो लंपेक्टोमी क्या है, रिमूवल ऑफ लंप विथ मिनिमम हेल्दी मार्जिन, वाइड एक्सीजन विथ मिनिमम 2 सेंटीमीटर मार्जिन के साथ उसको वाइड एक्सीजन है, और क्वाड्रेंट मतलब एक सिम एक ब्रेस्ट का जो 4 क्वाड्रेंट है उसमें से एक क्वाड्रेंट को निकालना, इट्स क्वाड्रेक्टोमी। एक्सटेंडेड रेडिकल मैस्टेक्टोमी क्या है, रेडिकल मैस्टेक्टोमी क्या था, फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड लेवल के लिम्फ नोड्स हमने निकाल दिए थे और ऑल ब्रेस्ट टिश्यू निकाला था। तो एक्सटेंडेड क्या है, रेडिकल मैस्टेक्टोमी प्लस रिमूवल ऑफ इंटरनल मेमिनरी लिम्फ नोड्स, ये एक्सटेंडेड रेडिकल मैस्टेक्टोमी। सुपर रेडिकल मैस्टेक्टोमी क्या है, फिर रेडिकल मैस्टेक्टोमी प्लस रिमूवल ऑफ इंटरनल मेमिनरी लिम्फ नोड्स प्लस मीडियास्टिनल लिम्फ नोड्स एंड सुप्राकेलिकल लिम्फ नोड्स, ऑल आर इंक्लूडेड इन सुपर रेडिकल मैस्टेक्टोमी। इसका मोर्टेलिटी रेट एक्सटेंडेड एंड सुपर रेडिकल मैस्टेक्टोमी का बहुत ज़्यादा है। सो सर्जरी ये सिंगल मॉडलिटी हो गई, हम डिपेंड्स ऑन द स्टेज, स्टेज के अनुसार कौन सी सर्जरी करनी चाहिए या एज के अनुसार पेशेंट की प्रेफरेंस के अनुसार हम प्लान करते हैं कौन सी सर्जरी करनी है। सेकंड मॉडलिटी है रेडिएशन थेरेपी। तो रेडिएशन थेरेपी इज ऑफन यूज फॉर द सर्जरी आफ्टर सर्जरी टू डिस्ट्रॉय द कैंसर सेल्स रिमेनिंग इन द ब्रेस्ट एंड चेस्ट वॉल और इन एक्सिला टू रिड्यूस द रिस्क ऑफ रिकरेंस। ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरीज जो मैंने अभी बताया था कि लंपेक्टोमी, क्वाड्रेक्टोमी और वाइड लोकल एक्सीजन के बाद हमें कंपलसरी रेडिएशन थेरेपी कर लेनी चाहिए। रेडिएशन थेरेपी 3 टाइप से कर लेते हैं, एक्सटर्नल बीम रेडिएशन, इंटरनल रेडिएशन उसी को बैक्टीरियोथेरेपी भी कहते हैं, एंड कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ। एक्सटर्नल बीम रेडिएशन डिपेंड्स है, इट इज द मोस्ट कॉमनली एंड स्टैंडर्ड टाइप ऑफ रेडिएशन, वेर एज रेडिएशन फ्रॉम मशीन आउटसाइड द बॉडी इज फोकस्ड ऑन द एरिया अफेक्टेड टू द कैंसर। ब्रैकीथेरेपी दैट इज इंटरनल रेडिएशन थेरेपी यूजेस अ रेडियोएक्टिव सोर्स प्लेस्ड इन द कैथेटर्स और एनी अदर डिवाइसेस एंड पुट इनटू द कैविटी लेफ्ट आफ्टर द ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी एंड देन रेडिएशन थेरेपी उसको प्रोड्यूस करते हैं कि ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी के बाद जो कैविटी बनी रहती है उसमें उसको प्लेस करके रेडिएशन थेरेपी यूज करते हैं। थर्ड है जो दोनों में इंटरनल रेडिएशन मतलब एक्सटर्नली और इंटरनली बोथ साइमल्टेनियसली हम उसको यूज करते हैं रेडिएशन थेरेपी। न्यूअर कुछ कंसेप्ट्स है जो एक्युमुलेटिंग एविडेंस सजेस्ट दैट रेडिएशन थेरेपी गिवन एट द हायर डोसेस ओवर फ्यूअर डेज मे बी इफेक्टिव एज कन्वेंशनल रेडियोथेरेपी, दैट इज एक्सटर्नल इंटरनल और कॉम्बिनेशन से इक्वेलेंट ही है, कम एक्स्ट्रा डोज में कम ड्यूरेशन के लिए यूज करते हैं। अदर इज है इंट्रा ऑपरेटिव रेडिएशन थेरेपी इन विच सिंगल ट्रैक्शन ऑफ रेडिएशन इज गिवन इन टू द कैविटी लेफ्ट बाय द ट्यूमर रिमूवल ड्यूरिंग द BCS एंड इट इज ऑल्सो अ न्यू ऑप्शन फॉर रेडिएशन। सिस्टमेटिक थेरेपी, सिस्टमेटिक थेरेपी में ड्रग्स आर ट्रेवल थ्रू द ब्लड स्ट्रीम एंड पोटेंशियली अफेक्टिंग ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी। सिस्टमेटिक थेरेपी के कीमोथेरेपी, कीमोथेरेपिक ड्रग्स, हार्मोनल थेरेपी एंड टारगेटेड थेरेपी, दीज आर द मेन सिस्टमेटिक थेरेपीज यूज्ड। कीमोथेरेपी, हार्मोनल थेरेपी, टारगेटेड थेरेपी। इम्यूनोमोडुलेटरी थेरेपी इज अ न्यू कंसेप्ट और न्यू एडजुवेंट और प्री ऑपरेटिव थेरेपी। व्हाट इज न्यू एडजुवेंट? सिस्टमेटिक थेरेपी वेदर इट इज कीमोथेरेपी और हार्मोनल थेरेपी गिवन बिफोर द सर्जरी, प्री ऑपरेटिव थेरेपी इसका नाम है, कि उसको ट्यूमर को डाउन रेगुलेट करने के लिए जो थेरेपी दी जाती है उसका न्यू एडजुवेंट थेरेपी। न्यू एडजुवेंट थेरेपी में भी कीमोथेरेपी और एंटी हार्मोन थेरेपी। एडजुवेंट थेरेपी क्या है फिर? एडजुवेंट थेरेपी पोस्ट ऑपरेटिवली, पोस्ट ऑपरेटिव ट्रीटमेंट के बाद जो रिकरेंसेस है या ऑकल्ट मेटास्टेसिस है उसको इरेडिकेट करने के लिए जो यूज करते हैं उसको एडजुवेंट थेरेपी है। एडजुवेंट थेरेपी में भी कीमोथेरेपी और हार्मोनल थेरेपी। सो हार्मोनल थेरेपी के 2 टाइप्स हैं, एंटीस्ट्रोजन एंड इंटरस्ट्रोजन ड्रग्स, दैट इज कॉल्ड एज टैमोक्सिफेन इज द मोस्ट कॉमन यूज, एंड एरोमेटेज इनहिबिटर। ये दोनों के इंडिकेशंस कॉन्ट्राइंडिकेशंस अलग है, उसके साइड इफेक्ट्स भी अलग है, लेकिन मोस्ट कॉमनली हार्मोनल थेरेपी यूज इन किस में? हार्मोन रिसेप्टर पॉजिटिव ब्रेस्ट कैंसर है
तो ये इसमें हाईली इफेक्टिव है. अगर ये हार्मोन रिसेप्टर पॉजिटिव ब्रेस्ट कैंसर का स्टेटस नहीं है तो इट इज़ नॉट यूजफुल. तो ऐसे कंडीशन में हमें सिस्टमिक थेरेपी दैट इज कीमोथेरेपी. तो कीमोथेरेपी CMF साइक्लोफॉस्फामाइड मेथोट्रेक्सेट एंड क्लोरोक्सेसिन थेरेपी इज द 3 ड्रग्स यूज्ड इन कीमोथेरेपी. हार्मोन थेरेपी में 2 ड्रग्स है एंटीस्ट्रोजन एंड एरोमेटेज इनहिबिटर. टारगेटेड थेरेपी मतलब जिसमें HER2 रिसेप्टर पॉजिटिव आता है दैट इज कॉल्ड एज मोनोक्लोनल एंटीबॉडी रिसेप्टर ब्लॉकिंग ड्रग्स. दैट्स वन ऑफ द अभी एक ड्रग FDA से अप्रूव्ड है दैट इज ट्रैक्सोजुमैब. इम्यूनोथेरेपी ड्रग्स इज एन इमर्जिंग इरा ऑफ ब्रेस्ट कैंसर ट्रीटमेंट. दिस ड्रग्स आर स्टिमुलेट पर्सन ओन इम्यून सिस्टम टू रिकग्नाइज एंड डिस्ट्रॉय कैंसर सेल्स मोर इफेक्टिवली. लेकिन अभी इस पर ज़्यादा साइंटिफिक एविडेंसेस है नहीं, लेकिन न्यूअर एरिया है इसके डेवलपमेंट के लिए. सो एक और एक स्लाइड छूटी है, इसमें नहीं है. तो हम आपके डिसीज जो है कैंसर के डिसीज और कौन सी थेरेपी हमें यूज करना चाहिए, मैं समराइज करने की कोशिश करूँगा. अगर DCIS है, डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू है, तो आपके पास क्या मॉडलिटीज है. तो डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू है तो फर्स्ट है सिंपल मैस्टेक्टोमी. अगर सिंपल मैस्टेक्टोमी इज अ गोल्ड स्टैंडर्ड. बट अगर कोई हायर सोसाइटीज है या ब्यूटी कॉन्शियस फीमेल है तो सिंपल मैस्टेक्टोमी रिजर्व मतलब प्रेफरेंस नहीं देती है. तो उसके लिए है ब्रेस्ट कंजर्वेशन एंड रेडियोथेरेपी इज अ चॉइस. तो दोनों इक्वल रिजल्ट है दोनों के, सिंपल मैस्टेक्टोमी एंड ब्रेस्ट BCS प्लस रेडियोथेरेपी इज अ ट्रीटमेंट फॉर डक्टल कार्सिनोमा इन साइटू. ठीक है, तो ट्रीटमेंट फॉर लोबुलर कार्सिनोमा इन सीटू, लोबुलर कार्सिनोमा इन सीटू की ट्रीटमेंट क्या है. ऑब्जर्वेशन, आप ऑब्जर्व करिए उसको, ये पहला ऑप्शन आपके पास है. या दूसरा ऑप्शन है हार्मोन्स दे दीजिए उसको, टेमोक्सिफेन दे दीजिए एंड एंटीस्ट्रोजन ड्रग्स दे दीजिए. या तीसरा ऑप्शन है बायोलैटरल सिंपल मैस्टेक्टोमी. एंजेलिना जोली का मैंने एग्जाम्पल दिया था आपको कि उसने BRCA1 जीन पॉजिटिव था इसलिए उसने प्रिवेंटिव बायोलैटरल मैस्टेक्टोमी की थी. तो प्रिवेंटिव बायोलैटरल मैस्टेक्टोमी ये उसका, क्योंकि ये डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू जो है जनरली 80% केसेस में ये बायोलैटरल रहता है, जबकि डक्टल कार्सिनोमा इन सीटू ये यूनिलैटरल रहता है, लोबुलर कार्सिनोमा इन सीटू भी बायोलैटरल रहता है. तो बायोलैटरल होने की वजह से डक्टल कार्सिनोमा लोबुलर कार्सिनोमा इन सीटू की ट्रीटमेंट जो है ये बायोलैटरल प्रिवेंटिव सिंपल मैस्टेक्टोमी है. थर्ड है स्टेज फर्स्ट डिसीज है, मतलब स्टेज फर्स्ट एंड स्टेज सेकंड, इसको अर्ली डिसीज कहते हैं. स्टेज फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेजिंग को रिकॉल कर लीजिए. अगर डिसीज फर्स्ट स्टेज या सेकंड स्टेज में है उसको अर्ली डिसीज कहते हैं. तो आपके पास क्या ऑप्शन है, मैस्टेक्टोमी, एक तो सिंपल मैस्टेक्टोमी या रेडिकल मैस्टेक्टोमी प्लस असेसमेंट ऑफ एक्सिलरी लिम्फ नोड स्टेटस, ये फर्स्ट ऑप्शन है. या दूसरा है ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरीज के जो ऑप्शन मैंने अभी बताए थे, लंपेक्टोमी, लोकल एक्सीजन, क्वाड्रेक्टोमी विथ असेसमेंट ऑफ एक्सिलरी लिम्फ नोड स्टेटस प्लस रेडियोथेरेपी. ये इतने ऑप्शन आपके पास अगर अर्ली स्टेज है डिसीज. इसके सबके इंडिकेशन, कॉन्ट्राइंडिकेशन, रिलेटिव इंडिकेशन है, रिलेटिव कॉन्ट्राइंडिकेशन है, एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेशन भी है. इट्स ए ब्रॉड टॉपिक. उसके साथ ये तो प्राइमरी थेरेपी हो गई स्टेज फर्स्ट के लिए, इसके साथ आप एडजुवेंट जो है कीमोथेरेपी या हार्मोन थेरेपी रिसेप्टर स्टेटस के अनुसार आप इसको दे सकते हैं. रिसेप्टर स्टेटस के अनुसार आपको एडजुवेंट हार्मोनल ड्रग्स देने हैं या HER2 रिसेप्टर के स्टेटस के अनुसार उसको मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज देनी है. अगर एडवांस स्टेज में डिसीज है, एडवांस स्टेज मतलब स्टेज थ्री को एडवांस स्टेज कहते हैं, तो उसमें न्यू एडजुवेंट थेरेपी, सर्जरी के पहले हम उसको न्यू एडजुवेंट थेरेपी देके उसको ट्यूमर को डाउनग्रेड कर लेते हैं. उसके बाद मॉडिफाइड रेडिकल मैस्टेक्टोमी, इसके भी बहुत से ऑप्शन हैं, रेडिकल के टाइप्स हैं. उसके बाद रेडिकल मैस्टेक्टोमी के बाद पोस्ट ऑपरेटिवली भी उसको एडजुवेंट रेडिएशन थेरेपी दे देते हैं, एडजुवेंट कीमोथेरेपी दे देते हैं, या एंटीस्ट्रोजन थेरेपी या एंटीक्लोनल एंटीबॉडीज भी दे देते हैं उसको. ये स्टेज थ्री की है कि न्यू एडजुवेंट थेरेपी पहले देना है, उसको ट्यूमर को डाउन रेगुलेट करना है, देन सर्जरी करनी है, देन पोस्ट ऑपरेटिव
कीमोथेरेपी, रेडियो एंटीस्ट्रोजन थेरेपी, इम्यूनोथेरेपी, जो भी आप उसको यूज कर सकते हैं। डिस्टेंस मेटास्टेसिस है आपका, मेटास्टेसिस है। सर्जरी का कोई यूज है? कोई यूज नहीं है सर्जरी, कोई यूज नहीं है इसमें। तो डिस्टेंस मेटास्टेसिस स्टेज फोर आपके पास क्या है? मेनली पैलेटिव सर्जरी उसमें कर लेनी चाहिए। तो पैलेटिव सर्जरी, पैलेटिव ही उसके मेन ट्रीटमेंट है। उसके लिए आप हार्मोनल थेरेपीज, अगर हार्मोनल रिसेप्टर पॉजिटिव है तो हार्मोन थेरेपी दे दीजिए, सिस्टमेटिक कीमोथेरेपी दे सकते हैं। अगर हार्मोन रिसेप्टर निगेटिव है तो सिस्टमेटिक कीमोथेरेपी, और बाईफॉस्फोनेट्स कॉमनेस्ट डिस्टेंस मेटास्टेसिस, मैंने बोन बताया था इसलिए बाईफॉस्फोनेट्स को यूज कर लेना चाहिए। सो ये सब है, ये आपके पैलेशन के लिए है, ये क्यूरेटिव क्यूरेट नहीं कर सकते, स्टेज फोर क्यूरेटिव नहीं है, उसको पैलेटिव है। एंड लास्ट बट नॉट लिस्ट, आई वॉन्ट knowing it exists is not enough, get it in bird and pass it on. Last but not least, I want to thank you Hemant sir and his team for giving me this platform, and I am extremely sorry for technical glitches which occurred during this session. If you have any query, you are welcome. I will try to give answers. Hello. Thank you, Dr. Rahul. And Dr. Harish, any queries? No, sir. Hello. Huh. Can you hear me? Yes, yes, Rahul. Any questions from faculty or PG PhD scholars or any other practitioners, doctors? If any questions, you can ask. There is one question in chat box, sir. Yes, please. Sir, Hemant sir. Ah, yes. Sir, मैं दूसरे लैपटॉप से बात कर रहा हूँ, मेरा लैपटॉप डिस्चार्ज हो गया है। ठीक है, बढ़िया बढ़िया। सर के इससे सर आंसर कर दूंगा सर। ठीक है, चलेगा चलेगा, ठीक है। Any questions? Yes, sir. Please check chat box, sir. There is one query. अच्छा, ये जो मैसेज दिख रहा है, यस सर, हेयर टाई इज अ कॉज ऑफ कैंसर, ये किसने क्वेश्चंस किया है? ये कल्याणी अजमेरा। ऐसे इस पे ना हेयर डाई के टाइप्स कौन सा है, इस पे स्पेसिफिक रिसर्च नहीं हुआ है। मल्टी हेयर डाई में मल्टीपल केमिकल्स यूज करते हैं, उस केमिकल पे स्पेसिफिक ये केमिकल या ये हेयर डाई होने के कैंसर होता है ऐसे नहीं प्रूव है। लेकिन एक केमिकल यूजिंग जो वुमेन्स जो ज्यादा हेयर डाई यूज करते हैं उसमें कैंसर का प्रेवलेंस ज्यादा पाया गया है, डिटेल स्टडीज पे हुई नहीं है। एनी अदर क्वेश्चन? आयुर्वेदिक में क्या कर सकते हैं? ओके, ठीक है, यस। सी, आयुर्वेदिक मैनेजमेंट अकॉर्डिंग टू सुश्रुता इज अर्बुदा, इट इज मेंशन्ड इन चेद्य रोग। सी, अर्बुदा इट इज मेंशन्ड इन चेद्य रोग। See, usually in our Ayurvedic peoples,
will expect any Ayurvedic medicine. See why? Because Susruta mentioned there is a medical management, surgical management, and parasurgical management, especially in Arbuda chapter. If Arbuda is medical management, they mentioned Susruta, especially for benign tumors, okay, or some of the conditions they mentioned about the medical management, or they divided apakva and pakva stage. And usually what happens in medical management, either some of the benign tumors, they're advisable. And if it is a definitely there is a malignant tumor or some of the benign tumors also Susruta mentioned excision like medojarbuda. Medojarbuda we can comparison with what is called lipoma. We can go for excision. Okay, like that. Surgical procedure, Susruta clearly mentioned in Arbuda chapter, Chedana Karma. Definitely we can go for Chedana Karma. Some of the parasurgical procedures like if it is any fungating ulcer, especially for CA breast or some other tumors, there is a ulcerated growth. And Susruta mentioned Kshara Karma and also for Jalukavacharna, or there is a magotification. Maggot debridement therapy is mentioned in Kafajarbuda Chikitsa, is mentioned about natural biological maggot debridement therapy. And another very important role in medicinal management, especially to avoid metastasis or post-operative conditions. After excision of the tumor, we can go some of the drugs we can use post-operatively. So many drugs they mentioned by Susruta, and so many anti-cancer drugs also proved we can give to avoid metastasis in post-surgical condition. We can use some of the medications what we are prescribing, like Kanchanaraga Gulu or sometime Rohita Karishta, and we can go for Yestimadu Kshirapaka. These are the some of the drugs, okay, what we are practicing. But one always in the remaining, cancer, the metastasis, or you can say malignancy is confirmed, particular organ, particular site, it is really excisable and really operation indicated high, definitely you can go for surgery. See, that is the first choice of line. Why? Because this is the common question we are asking from so many persons. And one case, I think, I don't know. So we can't blame our Ayurveda. See, some patients wantedly, they asking about, sir, you can give conservative management or you can give some Ayurvedic medical management without any surgery. See, this is very important. Definitely, if it is patient is eligible for surgery, better go for surgery, number one. Okay. If you want to give Ayurvedic management, you take a proper consent. Why? Because definitely if it is a excisionable tumor, if not operated, definitely there is a chances of metastasis. See, better my advice, go for Ayurvedic management. See, surgery is also Ayurveda. Surgery is also Susruta. It is Ayurvedic treatment. Okay. You must to go for surgical treatment, especially concern today's topic of carcinoma of the breast. If it is a benign tumor like fibroadenoma or other things, you can go for lumpectomy. And if it is a carcinoma of the breast confirmed, go for procedures like mastectomy or maybe radiotherapy or breast preserving procedures. Okay, you must to go for surgery. After post-operatively, we can go for our Ayurvedic medical management or anti-cancer drugs. We can use for the to prevent recurrence cases, or you can give the rasayana chikitsa. You can rasayana chikitsa, increase the immunity of the patient, you can go for that. See, my best choice in carcinoma of the breast is, first choice is Chedana Karma. You can go for excision. Okay? Main kuch isme add karna chahunga. Yes, yes, definitely. Abhi mere kuch colleagues yahan pe hain, breast cancer line pe kuch test kar rahe hain, to usme bata kitna oil hai. Yes, definitely. Uske positive effect hai, sir. Yeah, first, yes, हम कैंसर सेल लाइन से वर्क कर सकते हैं. सेकंड, हम उसके जो
लाइफस्टाइल रिलेटेड जो उसको है, मतलब साइड इफेक्ट्स के लोग पे प्रिवेंट करने के लिए या उसको काम करने के लिए पोस्ट ऑपरेटिव उसके क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूवमेंट. Yes, you can use ballatika tela or ballatika rasayana you can use for, but ballatakela is very carefully you can use. Better you can take a 5 to 10 drops properly prepared ballatika tela with the help of milk in empty stomach you can take. At present we are working, sir. Yes, very good, very good. I think this is a lot of work. Question pucha hai, main sir answer karta hu sir ki is there any chance of fibroderma convert to malignancy? Already explained there. Yes, very good. Two times more prone to develop breast cancer. So fibroderma, it's the second category. Benign category, benign diseases, without atypia, proliferations with atypia, fibroderma, proliferations without atypical cells. So iske double hai, fibroderma ke cancer as compared to non-fibroderma. Second hai मैं ऑलरेडी टोल्ड ब्रेस्ट लंप इज पल्सेबल ओनली इन 83% पेशेंट्स. तो उसको डायग्नोस कैसे किया? मैंने उसके सिवा और सिम्टम्स की लिस्ट उसके सिवा और 25 सिम्टम्स निपल एब्नॉर्मलिटी कम है या आपको सस्पेक्ट करना है. और इंपॉर्टेंट स्क्रीनिंग अपडेट स्क्रीनिंग के जो मैंने इंडिकेशन एज के अनुसार अल्ट्रासाउंड या सोनोग्राफी या एमआरआई का यूज करके उसको डिटेक्ट कर सकते हैं. मैं बेस्ट में बेस्ट विराट स्कोरिंग जो है कॉरिडोर वाले सर्जरी के लिए नहीं है. How much one-time therapy is effective in management of breast cancer? I don't have any idea about one-time and breast cancer. See, my advice is, you see, if it is a confirm of breast cancer, whatever the panchakarma treatment or medical management, first go for surgery. After that, you can go for whatever the therapy. You can give snehapana or whatever the procedures. Maybe pain relieving managements, we are using some matravasis actually. In post-operative condition, or sometimes patient operated and they developed metastasis, they will come for metastasis. We can't go for any type of surgery like bone metastasis or maybe axillary lymphadenopathy or axillary what is called as a lymphedema, that is post-operative lymphedema. In that conditions, we can go for yogavasti or you can go for matravasti. According to the dosh, we can go for that. If it is any fungated ulcer, we tried for virechana karma. Like if it is converted into dushtavarana, then we can go for virechana karma. Any other question? Hey, any opinion, any suggestions, any experience by any faculty members?
राहुल सर आई थिंक वन क्वेश्चन रिसीव्ड व्हाट इज द सर हो गया ऑलमोस्ट हो गया क्या ऑल क्वेश्चंस ओवर सर एक क्वेश्चन है कोई स्पेसिफिक आंसर सर व्हाट इज द इंडिकेशन फॉर कीमोथेरेपी हां सर सेम सेम क्वेश्चन है मास सेम यस सर कीमोथेरेपी के इंडिकेशन डिपेंड्स ऑन हार्मोन स्टेटस और उसका जो एचईआर स्टेटस ये दो फैक्टर सर बहुत जरूरी है अगर हार्मोन स्टेटस पॉजिटिव है हार्मोन पॉजिटिव है हार्मोन रिसेप्टर स्टेटस पॉजिटिव है तो करेक्ट हार्मोन स्टेटस अगर नेगेटिव है तब हमें कीमोथेरेपी करनी चाहिए और हर टू पॉजिटिव है तो मोनोक्लोनल एंटी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज ऑलरेडी दैट इज अप्रूव्ड तो इंडिकेशन डिपेंड्स ऑन स्टेटस कौन सी देनी चाहिए डिपेंड ऑन स्टेज ऑफ डिसीज एंड स्टेटस ऑफ हार्मोन ध्यान आयुर्वेदिक आयुर्वेदिक यूज एलोपैथिक ड्रग अलोंग विद द प्रोसीजर रेगुलरली रेगुलरली आई डोंट हैव आंसर इसका आंसर मेरे पास नहीं है हेलो I think the related question, Ayurvedic surgeons use these allopathic drugs along with their procedure legally, okay? Hello? Yes, sir. Yes, sir. I think is my concern is procedure is no problem. We can definitely, we can perform the procedure. Why? Because surgical procedure, there is no problem. And during our post-graduation study, and in our department in IMS BHU we are using some of chemotherapeutic drugs with support of modern faculty also and at present whatever we are performing post mastectomy usually we will after post mastectomy we will refer to the patient to the concerned chemotherapy center and radiotherapy center needed and if they will follow up the patients this is also very important questions surgery simple surgery is not the sufficient especially for in CA breast why because some patients needed chemotherapy and radiotherapy after proper histopathological examination and hormonal examination of the breast CA breast tissue you must have to refer to the chemotherapeutic and radiotherapeutic centers available and everywhere there is a government hospitals there taking these type of cases, we can write it. So almost our cases, we refer to the government hospital for post-surgical condition. We'll refer to the government hospital. There is no harm at all. See, if you want to practice, means you have a proper setup and you have some physician is there, then you must have to go for post that is called chemotherapeutic drugs. So better you can refer to government hospital after surgery. But in our department of Shalatantra and BHU, we are using that time, I think in 20-22 years back, we are using three drugs, CMF, cyclophosphamide, methotrexate, and fluorouracil, CMF. I think better, you can refer the patient after surgery to particular, if it is a needed chemo and radiotherapy, you can refer to the government hospital cancer unit. सर एक क्वेश्चन है उसका आंसर कर देता हूं सर उसने पूछा है कैंसर इज द हिप ब्रेस्ट कैंसर इज द हिस्टेरेक्टॉमी प्रोफिलैक्टिक हिस्टेरेक्टॉमी प्रोफिलैक्टिक नहीं है ओवरएक्टॉमी यस डेफिनेटली हां करेक्ट प्रोफिलैक्टिक हिस्टेरेक्टॉमी इज नॉट नेसेसरी बिफोर ब्रेस्ट कैंसर करेक्ट Thank you.
Harish, I think it is almost over. Yeah. Okay. Yeah. Okay. And we will conclude this session. And first of all, I congratulate Dr. Rahul Sherkani. And really, it is a very depth and excellent presentation. See, because of technical problem, definitely there is some technical problem will occur. Nothing will happen. And later, I thankful to all the viewers and teachers and PG, PhD scholars and all Ayurvedic fraternity and others also, they see. I think today just we received around 1,300 viewers today seen our program, and definitely we are increasing our viewers this program. Definitely sometimes technical problem is there. Definitely we will rectify in future about the technical problems. And once again, I am thankful to especially Parul University and association with the National Sushruta Association, and especially Hemant Toshikani and their team. There is a wonderful organizing these type of programs for the common platform for Ayurvedic and other persons also. They are giving through Facebook and through YouTube also. And once again, I'm giving one information. Tomorrow we will meet exactly at 5 o'clock, 5 p.m. evening. And a very important thing, tomorrow we are launching National Sushruta Association website, www.nationalsushrutaassociation.org. Tomorrow evening we are going to launch that website. And also every Saturday, or most probably, we are conducting national wide one surgical topic we are selecting. Then we are conducting the program. And tomorrow our topic is fistula and ano. More than 6-7 experts from throughout India, they will participate. And I think fistula and ano, from starting to ending, related to Bagandhra, we will discuss tomorrow. And once again, I thankful to all the organizers and their team, and especially Parul University. Thank you.